Good afternoon, everybody. And thank you, Dr. Bedi, for introducing me in such a nice manner. If I think it was too long a list. Thanks a lot for inviting me over here. And thanks people who are assisting us here. Experimental design. Now, experimental design is something which comes as a part of research that we do. And I think at the postgraduate level, you can't really survive without research. I think most of you are engineers, if I'm not mistaken. Would you like to share something with me? Two management institutions are also. They're engineers, huh? Primarily you are engineers. And I think nowadays, even in engineering, experimentation and scientific research is becoming paramount. And I have the good fortune of interacting with many engineers for their course of research methodology in preparation for their PhD program. So I know that they go into intensive research work, and in that intensive research work, as an experimental scientist, it's very important to see your designs are okay, your methodology is okay, your research application of statistics is okay. So what today we are going to do is we are going to concentrate only one particular methodology in the total, I will say, portion of your research methodology, because there are so many methods and so many variations. So we'll begin something like introduction to what research is, and then go into this, that where does experimental design and methodology come into the picture. Now, I'd like to ask you one question, because I want this to be an interactive session. Do you want me to use only English, or you want me to use a mixed language? I think some colleges should give me a feedback. Of colleges ke saath. Would you like me to speak only in English? My slides are in English. Or a mixed language? You prefer a mixed language? Aap bataiye. Hello, ma'am. Hello, ma'am. Hello. Ma'am, like, we are comfortable with English, no problem. No, just ask everybody, would they like a mixed language or only in English? Ye college hai. Kya kaha aapne? Sorry, I was busy talking to him. From our center, there is no problem with English. No problem. Okay. All right. Then, but my experience with the groups have been that they prefer a little mixed language. They don't like only English. So, okay, we'll begin with English, and then maybe a little explanation of examples, etc., can be in Hindi also, or a mixed language. Now, first thing is that we should understand what is research. Now, research is something which we do practically in our everyday life also. In small things also, we keep on asking ourselves, why should we do this? What led to this? What will be the outcome of doing this thing? Even in a very simple thing like cooking food, there's a lot of research which goes into it. Now, when we want to hire realms of our discovery and research and scientific research, it becomes a little more complex and complicated. Now, research does not consist of mere information gathering. If we say that, okay, we collect a lot of information from Google or some other material or something, this is not research. Research is trying to find something new. It is not simply transport of fact from one place to another. That would be almost like plagiarism, picking up facts from here and putting them there. And it is not merely rummaging for information that you go and they say chua karta hai, kutar kutar karke, aapne kutar kutar karke kiya, or you rummage lots of information and you pack it together. That is not research. What is research then? It originates with a question or a problem. The problem is, aisa kyun hua? Why did this occur? Let's go back to Newton. Apples keep on falling on many heads. But he said, why did the apple fall on my head? And he arrived at the theory of gravitation. So same thing true of Einstein. He kept on doing so many experiments. He came to theory of relativity. Then he came to the concept of
relativity of time, time also varies as you perceive the time. This requires a clear articulation of goal. What do you want to do? Aap karna kya chahte ho? Now, it is here that you have to be very careful. What are you trying to do? Are you clear about the problem? Do you know what the problem is? Only then research designs, etc. can be used. Then, do you follow a specific plan or a procedure or a systematic method? Because in research methodology, everything is very systematic. It's almost like mathematics. In mathematics also, you follow steps. If you miss one step, you go haywire. Then you follow a scientific path or a procedure or a method, and then data collection. You have made a design, now you do data collection. And on the basis of the data collection and the statistics that you apply to it, you will come to the interpretation of the finding. This has happened because of this. This has not happened because of this. Either way, you come to that sort of a conclusion. This, in a very brief nutshell, very easy manner, is what we do about research. Now, we'll go to a little more detail about this research. This model that I'm showing you, this is my own model, because I've been teaching research methodology in my own department for years together. So on the basis of that, I said, okay, let us make a sort of a picture of what is research. And once that picture is clear, everything will be fall into the place. Now, you will see in this picture, there are two axes. One is abstract to concrete on your left side, x-axis, abstract to concrete. You begin with an abstract concept and you keep on concretizing and come to that. And on the lower part, it is generalization to integration. You make some general conclusion and then you keep on coming to more specific integration of conclusion. Now, within these two, the entire game of research is played. The first thing that happens is that you question things about real world. You say, aisa kyun hua? Why did this thing happen? And this is a new horizon that comes to your mind. And then you say, okay, aisa kyun hua? Let me find out why did this happen. Now, this is the problem before you. On the basis of that problem, you explore, you read about things, you maybe you go to Google and you see parallel studies and you say, acha, aisa hua, but not exactly what I'm asking. I'm asking something more than that. So that problem you identify and you say, okay, now I want to study this particular problem and see why A led to B. This is a very simple thing to say, why A led to B. Now, here, what you do is then you have to plan something more concrete. This is abstract. Now, concrete thing is making a design. How will you proceed, go about collecting your data or getting information? Because this is not haywire case. It is not rummaging. Kuch bhi khoda khada nikal diya. No, you have to be systematic. This is where the designs come in. This is where we start with different types of design. I'll show you that also. And then we'll come to particularly the experimental design. Once you have made the design and sort of chiseled it very nicely, redo it, again be critical, conscious about what design you have made, and then change it further. After you've done that, then you come to the operational part. Now here you have your focus on a center population. You select some sample. You see what are my tools that I'm going to use? How am I going to control those tools? Will they be calibrated properly? If they are not, then everything can go wrong. If I'm measuring temperature, well, the thermometer should be accurate and properly calibrated. Whatever you are trying to measure, or if you're trying to measure human behavior, well, how is that going to be affected by your questionnaire that you are putting across? Then what you do is, after that, you go in for observation of whatever you wanted to study. That means data collection. Okay, after data collection is concerned, now from generalization, you are coming to integration. And integration means that from there, you proceed on to some analysis. Because when I talked of population, we cannot use the entire population. It is too huge. So out of that population, we take a certain sample. And that sample, on the basis of the proper selectivity of that sample,
scientific selectivity of sample, then we go ahead with statistical analysis. Now, your statistical analysis will be based on the type of design you take up. Now, broadly speaking, there are two. There's parametric statistics and there is non-parametric statistics. I'll just talk about that a little later. Now, once you have decided that you are using parametric statistics, okay. Now, here you employ your statistics and see your results. Are they significant or are they not? If you're trying to compare two tools or two materials or two human beings, whatever you are doing comparing. Now, if your statistical findings say that, okay, T ratio is significant at 0.001 level, then it is highly significant. It means 99.9% it is significant. But if it is significant only at 0.05 level, then it is only 95%. But these days, and in the industry, we are talking of sigma 6, that is 0.000 level. So means almost we want to move towards perfection. If that perfection is there, then we move to analysis of the data, of whatever the data has come up. That analysis tells us that what hypothesis we made earlier, has that been proven or has that been disproven? Has that been accepted or has that been rejected? If it is accepted, okay, your one experiment is over. But if it is rejected, that means a new horizon has started. And now you will try to find out why was this that your hypothesis did not succeed. What led to failure of that hypothesis? So another research starts. And then again, the same cycle goes on and on. And I think if I talk about Einstein, this is how we arrived at 1,000 experiments before theory of relativity came into existence. Now, this, what I'm trying to show is that when we talk of scientific research, there are control of variables. But all research cannot be fully controlled. So what happens is we have got a normal probability curve. I think you are aware of normal probability curve. Because all engineers do maths and the beginning of math starts with the normal probability curve only. Normal probability curve means that what sort of scientific control are you using in your search? Is it very high control or is it very low control? And this gives you two very different types of research design. If it is a low control, it is a qualitative research. If it's a very high control, then more it is quantitative research. Now, in a very high, what you do is you highly control scientific experimentation. That is what we are going to talk about today, where all the variables are controlled, inputs are controlled, outputs are controlled, everything is controlled. And you cannot vary things while the experiment is going on. It has to go on systematically as it is. The control of variable is very important. These can be laboratory experiments, they can be field experiments also, but laboratory experiments have greater control than field experiments. And then there can be quasi-experimental methods also, which means that you can't control all the parameters, all the variables, so you are using quasi, semi-experimental design. And for these, you use parametric statistics, because your assumptions are that the data that you have generated is all based on normal distribution. But on the other hand, there are many things which cannot be really controlled, absolutely controlled. So you go for a little low control of your study. And this is where observing phenomena as they occur comes. And for example, there is a doctor. Now, a doctor cannot say that if an eye surgeon, maybe, an eye surgeon cannot induce glaucoma in the patient. As the patient comes with glaucoma, you know, glaucoma is kala motiya ban. It is becoming more and more prevalent these days. So you have to see which stage that person is and at what point of time intervention should have taken place. When you perform operation, does it bring about any result or does it not bring about any result? Now, this is observation. You could not control the beginning of the glaucoma. So similarly, in human behavior also, you want to do a study on a child's behavior. Now, you cannot control all the functions of the child.
So you can make only observation of some particular variable on his, in his personality to study. Then there are also such studies which are ex post facto design. Ex post facto means the thing has already occurred and then you are doing the study. For example, a solar eclipse. You can't create a solar eclipse. A solar eclipse will take place as and when it does. And it will not be visible in all parts of the world. Wherever it is visible, then most of the scientists collect over there to collect data at that particular point of time. Okay, then you have various tsunamis. Now, you can't create tsunamis. But if you want to study what has happened during tsunami and aftermath of tsunami, you go to that area and study that. And that aspect, a lot of behavioral aspects come over there. Two different group of people may face the same type of disaster, but one group bounces back and the other group sinks into that particular disaster. And I think in our own country also, we have seen that Gujarat, Maharashtra went through a very big major calamity. Earthquake left them absolutely on the shores, you can say. And Tamil Nadu also had a massive tsunami. But the Gujaratis and Maharashtris, they had a lot of grit and they bounced back. But it took a long time for Tamil Nadu to come back to their normal self. They needed help from others, they needed support from others. And something very interesting I'd like to share with you is that we from here, we felt very strongly because we felt that Gujarat has been almost wiped off and things like that. So we were packing lots of things, old clothes, old things and sending, packing them off and sending there. And do you know, those people were so full of self-respect and self-esteem, they sent back those trucks for us. So the same situation happens. One person accepts it, one person does not accept it. This is ex post facto design. You can't control it. So the control is very low in such cases. Then there is case study method and clinical studies. For example, most of the medical data is clinical data. And if you are producing medicine, say in pharmaceutical sciences, well, then you do clinical studies on, say, rats, and then from rats you come down to higher animals, and from higher animals you come down to human beings. And some there, some controls are not there. You cannot do it possibly. Like, for example, ideally speaking, everything should be controlled. The weight should be controlled. The physical conditions of the human being should be controlled before you can really do clinical study of a particular drug. But then what you do? Instead of studying it on just one individual, you increase the number. You say, okay, we'll do this clinical study on 500 sample and they'll see, does it work or does it not work? Now, this I'm just giving you an idea that broadly speaking, you have to see that are you doing qualitative research or are you doing quantitative research and how much control can you bring there? In qualitative research, then you will use non-parametric statistics, but the findings are going to be as meaningful, as influential as your experimental studies can be. Sometimes even experimental studies with control, they can have certain failures. And it's only aftermath of that experimentation that you find that this could also have happened. And nuclear bombs and their aftermath is one of those examples. Now, this is just a little background to what is your research, general research. Now, this I'm just giving you a few, I should say, pictorial things of research typologies. One is qualitative and one is quantitative. In quantitative, it goes into number, 1,000 and so on. But in qualitative, you can use 10, maybe 5, maybe case study, 1. And you can, that case study can be an example for many things. One example I'd like to give you is from criminal behavior, sexual harassment. Vishakha case was only one case on the basis of which the act of sexual harassment came into existence. Later cases just became supplements to the Vishakha case. So one case study led to formulation of an entire case. This is the qualitative research. But in quantitative, numbers are very important. You can do collect data on 500, 1,000, 10,000, and then say your results are this and that. Now,
what we are going to work today is on experimental research. So far, any questions? Have you understood what I have talked to you so far? Would some of the colleges like to comment? आपको समझ आ गई है अभी तक जो मैंने कहा है? कुछ बोलेंगे कैसे पता लगेगा? Because before I move ahead, I would like to see that yes, you have understood whatever we have done so far. Because as a researcher, I do realize that talking about experimental design in the afternoon after 2 o'clock can be a serious affair. But I want you to be involved in this. I want you to be part of this, and I want that you should share with me if there is something you would like to ask just now. Please ask. Your silence, does it take that you have understood? Yes. If you are silent, okay. I take it for granted that you have understood. So we move to experimental research. The word experimental research has a range of definitions. Like all words, you know, you must have noticed in your own life also, the same word may have many meanings for different people. For example, a very common word that you use is, वो आदमी बड़ा क्लेवर है. नाउ दिस क्लेवर वर्ड, इफ यू लुक इन द डिक्शनरी, ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी, क्लेवर मीन्स बहुत होशियार है. बट व्हेन यू यूज इट इन योर एवरीडे लाइफ, वो तो बहुत क्लेवर है, तो उसका मतलब आपका ये क्या होता है? बड़ा चलाक है. सो द सेम वर्ड कैन हैव डिफरेंट मीनिंग. सो लेट अस सी एक्सपेरिमेंटल रिसर्च, व्हाट डज दिस हैज मीनिंग. द इन द स्ट्रिक्ट सेंस ऑफ द टर्म, एक्सपेरिमेंटल रिसर्च इज व्हाट वी कॉल्ड ट्रू एक्सपेरिमेंट. कंट्रोल वाला, सब चीजें कंट्रोल है, फिर हम एक्सपेरिमेंट रिसर्च कर रहे हैं. दिस इज एन एक्सपेरिमेंट वेयर द रिसर्चर मैनिपुलेट्स वन वेरिएबल एंड कंट्रोल्स और रैंडमाइजेस द रेस्ट ऑफ द वेरिएबल. ओके, यहाँ देखिए, आप कुछ भी कर रहे हैं. आई थिंक अ लिटिल वर्नैक्युलर एंड अ मिक्स्ड लैंग्वेज वुड बी बेटर टू अंडरस्टैंड दिस, बिकॉज यहाँ अंडरस्टैंडिंग हमारे लिए बहुत जरूरी है कि एक्सपेरिमेंट हम कैसे करते हैं. वेरिएबल्स, वेरिएबल्स क्या होते हैं जो वेरी करते हैं? फॉर एग्जाम्पल, अपने बॉडी को लेके चलिए. इस वक्त अगर आप एसी में बैठे हैं तो आपका टेम्परेचर किसी और तरह से इफेक्ट हो रहा है. अगर आप बाहर लू में घूम रहे हैं तो आपका बॉडी टेम्परेचर किसी और तरह से इफेक्ट हो रहा है. होता है कि नहीं होता, सोच के देखिए. जब आप एसी में बैठे हैं तो आपकी जो जो पोर्शन ऑफ स्किन है बाहर खुली हुई, वो ठंडी ठंडी होती है. जब आप लू में होते हैं तो वही बिल्कुल गर्म हो जाती है और आपको महसूस होता है आग निकल रही है. वेरिएबल हो गया कि नहीं होगा? स्किन आपकी वही है, ठंडे में गई, गर्म में गई, क्या गई? वेरिएशन हो गई. आप समझ रहे हैं मेरा मतलब? वेरिएबल से चीजें जो वेरी कर जाएं, चीजें जो चेंज कर जाएं. और हमारी ह्यूमन लाइफ में थिंग्स कीप ऑन वेरिंग. शुरू साल में जनवरी का महीना था, ठंड थी. आखिर साल में आके दिसंबर होगा, फिर ठंड थी. लेकिन मई में क्या है? गर्मी है. लेकिन आज हमारा मौसम बहुत अच्छा है यहाँ का, पता नहीं आपके शहरों का अच्छा है कि नहीं है, तो वेरी कर गया. लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि मई के महीने में उधर श्रीनगर के अंदर बर्फ गिर गई है, तो बर्फ भी गिर रही है. लेकिन हैं तो हम एक ही इंडिया में, इंडिया में रहते हुए भी कहीं बर्फ गिर रही है, कहीं लू चल रही है, कहीं फेमिन पड़ रहा है क्योंकि पानी नहीं बरसा है, और औरतों को पता नहीं 100-100 किलोमीटर जाके पानी भर के लाना पड़ रहा है. इट्स वन इंडिया, बट देयर इज सो मच ऑफ वेरिएशन. तो वेरिएबल्स का क्या होता है कि यू सी वी हैव सम वेरिएबल्स जो कि हमारे हाथ में होते हैं, और हम ये देखना चाहते हैं कि इन वेरिएबल्स का इस चीज पे क्या प्रभाव पड़ता है. For example, I'm sure many of you must be having children, and many of them must be appearing in 10th or 11th or 12th. Now, what is happening over here? The variable is how much input of study you put in, how many hours of study input you have, and what is going to be the result, performance in the examination. But input of hours, is that enough? Bachcha कह रहा है मैं 4 घंटे पढ़ रहा हूँ और 4 घंटे में उसको आधा घंटा इतनी नींद आ रही है कि कुछ समझ ही नहीं आ रहा है, फिर भी वो किताब खोल के बैठा करता जा रहा है. विल द परफॉर्मेंस बी इक्वल? नो.
सो यू हैव टू कंट्रोल, इसमें है ना वेरी किए हुए और रैंडमाइज किए हुए और कंट्रोल किए हुए, तो उन वेरिएबल्स को कंट्रोल करना पड़ेगा. देन यू कैन मेक अ कंपैरेटिव स्टडी कि भाई एक बच्चे ने एक घंटा पढ़ के 15 मिनट रेस्ट लिया, फिर वो आया फिर पढ़ा फिर रेस्ट लिया, फिर आया फिर पढ़ा फिर रेस्ट लिया, वो भी ओवरऑल 8 घंटे पढ़ रहा है. दूसरा बच्चा कह रहा है 4 घंटे मैंने एक बार पढ़ा, 4 घंटे मैंने एक बार पढ़ा होती, और फिर देखिए उसकी परफॉर्मेंस कैसी है. बट कीपिंग द इंटेलिजेंस फैक्टर कॉन्स्टेंट, वो वेरिएबल कॉन्स्टेंट होना चाहिए, फिर आप देखते हैं कि किसका क्या फर्क पड़ता है. और स्टडीज हैव शोन दैट वेयर चिल्ड्रन टेक वॉलंटरी रेस्ट पॉजेस एंड देन गो एंड स्टडी, देयर परफॉर्मेंस इज बेटर देन द वंस हु डू कंटिन्यूअस स्टडी. एक मैं और भी बहुत इंटरेस्टिंग स्टडी अभी पढ़ रही थी कि आपके मेंटल विजुअलाइजेशन का क्या फर्क पड़ता है. आपने पता नहीं विजुअलाइजेशन का नाम सुना होगा कि नहीं सुना होगा. साइकोलॉजी में हम ये विजुअलाइजेशन का मैं करवाती हूँ लोगों को स्ट्रेस मैनेजमेंट के लिए, और उसके बाद दे फील सो रिलैक्स, कहते हैं हमें इसमें से निकालिए मत, वी डोंट वॉन्ट टू कम आउट ऑफ दिस. तो इसके ऊपर स्टडीज हुई हैं, डॉक्टर्स भी इन्वॉल्व थे, और ये स्पोर्ट्स वालों के ऊपर स्टडीज हुई हैं, एक्सपेरिमेंटल स्टडीज हुई हैं. इसमें उन्होंने क्या करा कि एक ग्रुप को स्पोर्ट्स वाले जो थे उनको 100% फिजिकल ट्रेनिंग दी, दूसरे ग्रुप को 25% विजुअलाइजेशन एंड 75% फिजिकल ट्रेनिंग दी, तीसरे ग्रुप को 50-50 किया, और चौथे ग्रुप को 25 फिजिकल दी 75 विजुअलाइजेशन दी, और फिर उनको मैचेस वगैरह खिलाए और देखा कि क्या रिजल्ट आया. तो यू वुड बी सरप्राइज टू फाइंड जो 100% फिजिकल था वो लोएस्ट आया, और जो टॉप पे गया वो था 25% फिजिकल एंड 75% विजुअलाइजेशन. विजुअलाइजेशन में आप मेंटल पिक्चर में सारा विजुअलाइज करते हैं कि आप अब गेम पॉइंट पे जा रहे हैं तो आप क्या कर रहे हैं, क्या आपको फील हो रहा है, किस तरह से आप उनपे बिहेव करेंगे, क्या आप चीज को रोकनी चाहिए क्या चीज नहीं रोकनी चाहिए. इस सारी विजुअलाइजेशन से आप घड़ी घड़ी अपने अंदर अपनी क्या कहते हैं पहचान बनाते हैं, और उस पहचान से क्या होता है कि आपकी परफॉर्मेंस बेटर होती है. यहाँ पे मैं आपको एक केस स्टडी अपनी की बताती हूँ. ये लड़का मेरे पास आया था, ही वॉज प्लेइंग बैडमिंटन, गेम पॉइंट तक पहुंच जाया करता था पर वहां जाके हारता था, एंड ही कुड नेवर क्रॉस दैट गेम पॉइंट. तो फिर मैंने उसको रिलैक्स करा के विजुलाइजेशन कराया, मैंने कहा नाउ यू गो इनटू दिस सॉर्ट ऑफ स्लीप एंड विजुलाइज दैट यू आर विद अ रैकेट इन योर हैंड एंड यू आर प्लेइंग बैडमिंटन, और अब देखो कि तुम लास्ट पॉइंट पे पहुंच गए हो, और मुझे बताओ कि तुम्हें क्या फील हो रहा है. कहता मुझे दिल जोर जोर से धड़क रहा है, मुझे बहुत घबराहट हो रही है, मुझे बहुत टेंशन हो रही है. किस चीज की टेंशन हो रही है, मैंने कहा बताओ. ये आ गया मेरा स्केल पर ना, इसको क्या करें, ये नहीं दिखाना चाहती पर वो आ रहा है ये प्रोग्राम एरर, ठीक हो गया. ओके सॉरी फॉर दिस डिस्टर्बेंस, मैंने कहा आपको वो उल्टी चीज नजर आ रही होगी. तो फिर क्या करा मैंने कहा ओके अब आप विजुलाइज कीजिए कि भाई आप घबराहट हो रही है, किस बात से घबराहट हो रही है. पहले उसने कभी ये सोचा भी नहीं था कि घबराहट की किस से हो रही है, पर क्योंकि वो रिलैक्स था और रिलैक्सेशन में विजुलाइजेशन करके कह रहा था, तो कहता था अब मैं मुड़ के देख रहा हूँ अपने फादर की तरफ जो बैठे हुए हैं, अब मुझे लग रहा है अगर मैं हार गया तो क्या होगा. तो फिर मैंने उसको दूसरी विजुअलाइजेशन का करना सिखाया. मैंने कहा ओके यू आर नॉट गोइंग टू लुक एट योर फादर, योर एम इज द शटलकॉक and the racket that is in your hand, and now you are going to focus on this and play. Aur wo khila, aur uske baad pehli baar wo silver medal jeet ke aaya, and he was so happy. Par maine ye phir visualization uski aur bhi karwati rahi, wo gold medal tak pahuncha, jo ke game point se wapas aata tha wo. Aur ye jo main aapko bata rahi hu dusra experiment maine jo dekha, wo doctors ne bhi kiya tha ke 25% physical kiya aur 75% visualization ki, to best performance is group ki thi. Ab ye dekhiye is cheez mein kuch quantitative to hai lekin qualitative bhi to hai, kyunki visualization jab aap kar rahe hain kya kya cheeze control kar rahe hain aur jo visualization kara raha hai, that factor itself makes a lot of difference. So isliye jab hum kehte bhi hain ki bhai hum प्योर एक्सपेरिमेंटल रिसर्च कर रहे हैं, उसमें भी
एक्सपेरिमेंटल टू एक्सपेरिमेंटल वेरिएशन आ जाती है, वो मैं आपको चलते चलते और ये बातें बताती जाऊंगी। एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में जो हम बात कह रहे हैं कि वो वेरिएबल्स को कंट्रोल करते हैं, इट इज कॉमनली यूज्ड इन साइंस सच एज सोशियोलॉजी, साइकोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी एंड रिलेटेड साइंस, माइक्रोबायोलॉजी, केमिकल बायोलॉजी और जितनी भी हैं साइंस से रिलेटेड, माइक्रोबायोलॉजी एक्सेट्रा, सब में ये एक्सपेरिमेंटल मेथड यूज, मेडिसिन में एक्सपेरिमेंटल मेथड यूज होता है, क्योंकि आई हैव टॉट डॉक्टर्स ऑल्सो रिसर्च मेथडोलॉजी एंड समटाइम्स इट्स वेरी इंटरेस्टिंग। वो पेशेंट से डेटा तो कलेक्ट कर लेते हैं पर हैपहैजर्ड करेक्ट करते हैं, फिर मैं उनको बताती हूँ कि रिसर्च डिजाइन आपका पूरा ठीक होना चाहिए, जब वो ठीक होगा तब आप ये कर पाओगे। इंजीनियर्स के साथ भी है, आप सिविल इंजीनियर हैं, सड़क बना रहे हैं, क्या मटेरियल डाल रहे हैं, कितना डाल रहे हैं, क्या प्रोपोर्शन, क्या चीजें हैं, वो सब आप वेरी करके देखते हैं और फिर देखते हैं कि ये सब कुछ किया तो एक पार्ट कितना लास्ट किया, दूसरा कितना किया, तीसरा कितना किया, चौथा कितना किया। सो ये चीजें आपको ध्यान में रखनी पड़ती हैं। नाउ एक्सपेरिमेंटल रिसर्च इज अ कलेक्शन ऑफ रिसर्च डिजाइन, कलेक्शन ऑफ रिसर्च डिजाइन, ये ध्यान में रखिएगा। एक ही रिसर्च डिजाइन और वो सारे पे लागू हो जाए ऐसा नहीं होता। विच वॉज मैन्युपुलेशन एंड कंट्रोल टेस्टिंग टू अंडरस्टैंड कॉजल प्रोसेस, आपका पर्पज क्या है, आप कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप ढूंढना चाहते हैं, चाहते तो यही है ना कि ऐसी चीज हुई तो क्यों हुई, इसका क्या कारण है, क्यों हुआ, बच्चे को खांसी आई तो क्यों आई, क्या चीज इसने खाई जिसकी वजह से खांसी आई, ऐसा ही करते हैं ना आप घर में, दिन रात भी आप ऐसी रिसर्च करते रहते हैं। Generally, one or more variables are manipulated to determine their effect on a dependent variable. फिर आप क्या करते हैं, अच्छा आपको लगा कि भाई बच्चे का गला खराब इसलिए हुआ कि उसने आइसक्रीम खाई, बच्चे का गला खराब इसलिए हुआ कि उसने चाट पापड़ी वगैरह खटाई खाई इसलिए हुआ, फिर आप दोनों अकेला अकेला खिला के देखते हो, आइसक्रीम खिला के देखते हो, जब ठीक होता तो कुछ भी नहीं होता, चाट पापड़ी खिला के देते तो कुछ भी ठीक नहीं होता। हाँ, लेकिन इम्तिहान के दिन जब होते हैं जो उसको स्ट्रेस बहुत होता है और तभी आप खिलाते हो तो उसको गला खराब हो जाता है, कुछ ना कुछ हो जाता है। तो इसमें इंटरवीनिंग वेरिएबल कौन सा है, आपके माइंड का स्ट्रेस। और आपको ये भी फिर स्टडीज हुई हुई हैं कि आप देखिए आपके बच्चे ज्यादातर उनको नेजल कटार, एस्थमा, पेट खराब, इन्फ्लुएंजा, छींके जुकाम कब आता है, इम्तिहानों के दिनों में। अगर हम इम्तिहानों के दिनों को स्ट्रेस फ्री करें, मतलब पढ़ाई करें, सब कुछ करें, पर नॉलेज शुड बी इंजॉयमेंट, तो फिर बच्चा बीमार नहीं पड़ता। और ये मैंने अपने बच्चों के साथ ये एक्सपेरिमेंट करके देखे हुए हैं कि ये सब कुछ करो तो आप बच्चे जो हैं आपके ठीक रहते हैं। और एक मैंने और भी एक्सपेरिमेंट, मतलब घर में ही हम एक्सपेरिमेंट करके देखते हैं ना, ये जुकाम खांसी हो जाता था तो मैंने कहा वो एंटीबायोटिक दूंगी, फिर एंटीबायोटिक के आफ्टर इफेक्ट्स होंगे, तो मैंने कहीं पढ़ा था विटामिन सी पंप करो बच्चे को, तो उन दोनों ये किन्नू और संतरे वगैरह आते हैं ना, ये सीजन होता है, तो मैंने अपने बच्चों को पूरे दिन में 12-12 किन्नू, 12-12 संतरे, इस तरह चीजें खिलाई और एक हफ्ते में मेरे बच्चे बिल्कुल ठीक थे विदाउट एनी साइड इफेक्ट्स। सो व्हाट आई हैव डन इज एक्सपेरिमेंटेड विद माय ओन चिल्ड्रन टू फाइंड। तो हम एवरीडे लाइफ में भी एक्सपेरिमेंट करते हैं, आपने भी किए होंगे। कई लोग घर में कहते हैं, उनकी बड़ी बुजुर्ग कहती है काढ़ा बना दो, काढ़ा बना के पिला दो ठीक हो जाएगा। अब काढ़े में क्या चीजें होती हैं वो आपने देखनी, क्या चीजें, मे बी बनफशा है, मे बी मुलट्ठी है, उनका क्या असर हो रहा है और उनके असर जो हो रहे हैं वो क्या आफ्टर इफेक्ट्स छोड़ रहे हैं या नहीं छोड़ रहे। आप एंटीबायोटिक खिलाएंगे, आप जो भी ऑगमेंटल खिलाएं, तो ऑगमेंटल तो आपने 5 दिन का अगर कोर्स किया है तो उसके बाद बच्चा उल्टा पड़ा होता है, उसको फिर बहुत आपको टॉनिक देनी पड़ती है, चीजें देनी पड़ती हैं टू रिजरेक्ट हिमसेल्फ। सो ये चीजें स्टडी करनी बहुत जरूरी है। अभी मैं कहीं पढ़ रही थी कि मेडिकल वालों, डॉक्टर्स ने भी होलिस्टिक मेडिसिन की बात की है, बिकॉज दे फाउंड दैट जस्ट गिविंग टैबलेट्स इज नॉट अनफ, इट इज होलिस्टिक। अगर आपने पेशेंट को कहा है तुम इस दवाई को खा के ठीक हो जाओगे, और यहाँ पे भी आपको मैं एक्सपेरिमेंटल स्टडी बता रही हूँ, मेरे अपना काम भी है प्लेसिबोस के साथ, डेक्सामफेटामिन के साथ एंड फिनोबार्ब के साथ। मैंने डेक्सामफेटामिन जो होती है वो आपको स्टिमुलेट करती है, जैसे बच्चे इन दिनों किसी ना किसी फॉर्म में ये लेते हैं चीजें, एक रेड बुल होता है, बच्चे रेड बुल बहुत पीते हैं और रेड बुल के फिर विड्रॉल इफेक्ट होते हैं, या कॉफी बहुत पीते हैं उनके विड्रॉल इफेक्ट होते हैं।
ये वो कहते हैं ये पी के फिर हम बहुत पढ़ सकते हैं, हमें नींद नहीं आती, हमें जगाए रखने के लिए हम ये करेंगे, लेकिन जब वो खत्म हो जाता है इफेक्ट, दे हैव हेडेक्स, दे हैव ऑल सॉर्ट्स ऑफ प्रॉब्लम, खांसी जुकाम ये सब हो जाता है उनके लिए। अब मैंने जो मेरा ये पब्लिश हुआ बाहर फॉरेन जर्नल में सारा रिसर्च पब्लिश हुआ है, मैंने डेक्सएम्फेटामिन खिलाई एक ग्रुप को और उनकी पहले पर्सनैलिटी भी देखी, एक्सट्रोवर्ट है इंट्रोवर्ट है, इंटेलिजेंस को बराबर रख के देखा, और फिर उनको टास्क दिए और कहा कि अब आपने डेक्सएम्फेटामिन, इसका ये असर होगा कि आप काम को जल्दी कर सकोगे, और यस दे परफॉर्म फास्टर एंड मोर एक्यूरेटली। फिनोब आपके साथ कहा कि आपका कॉर्टिकल प्रोसेस जो है लो जाएंगे, इनहिबिटरी फंक्शन ज्यादा हो जाएंगी, आप काम जरा स्लोली कर पाओगे, तो वाकई उन्होंने स्लोली किया। फिर मैंने क्या करा कि उनको प्लेसोबो खिलाई, प्लेसोबो जानते हो ना ग्लूकोज की गोलियां, वो खिलाई और कहा कि ये आपको डेक्सएम्फेटामिन ही खिला रही हूँ और अब काम आप मच बेटर करोगे, और दूसरे ग्रुप को कहा कि अब आपको फिनोबार खिला रही हूँ, काम आपका नीचे आपकी परफॉर्मेंस चली जाएगी, एंड वुड यू बिलीव इट डिड हैपन एंड इट वॉज स्टेटिस्टिकली सिग्निफिकेंट, विच मीन्स सजेशन वर्क्स अ लॉट। और ये इस मेरी स्टडीज ने तहलका मचा दिया था फॉरेन ग्रुप में भी कि ये हो रहा है और हमें तो इसका पता है। फिर डॉक्टर्स ने प्लेसिबो के ऊपर काम करना शुरू किया और अब मुझे बड़ी खुशी हुई कि मैंने हफ्ता भर पहले ये देखा कि हाँ प्लेसिबो दे के एक आदमी कैंसर का पेशेंट था और एक नई दवाई को एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, अभी चूहों वगैरह पे थी, एनिमल्स पे थी, ह्यूमन बींग्स पे नहीं की थी, पर उसके रिजल्ट्स अच्छे आ रहे थे, और डॉक्टर ने कहा था अभी तेरे बचने की तो कोई उम्मीद नहीं, तू घर जाके रहे, एंड डॉक्टर सेड दिल में सोचा था कि हफ्ते भर से ज्यादा ये चलेगा नहीं, उनको भेज दिया घर। अब उसको पता चला कि ये एक्सपेरिमेंटेशन हो रही है, तो ये गेम टू द डॉक्टर सेड प्लीज गिव मी एन इंजेक्शन ऑफ दिस, कहते नो नो बट दिस इज स्टिल इन द क्लिनिकल प्रोसेस, इट हैज नॉट बीन completed, how can I give you this? नहीं नहीं कोई बात नहीं मुझे दे दो। उनका अच्छा ठीक है, दिल में सोचा डॉक्टर ने he is going to die, let me fulfill his wish, let me give him an injection. और कहा कि हाँ ये तो है, इस दवाई में ये है कि ये पूरा का पूरा कैंसर क्योर कर देगी। उसको इंजेक्शन लगाया, हफ्ते भर बाद चेक कराने आया, एंड दिस टाइम ही वॉज विदाउट ऑक्सीजन मास्क एंड ही वॉज वॉकिंग, तो उन्हें कहीं तो कमाल हो गया, तो फिर एक और लगा देते हैं तुझे इंजेक्शन भाई, यू आर रिकवरिंग, एंड आफ्टर वन मंथ ही वाज क्वाइट अप एंड अबाउट, वो अपनी नौकरी जाके ज्वाइन कर ली उसने, दो महीने ऐसे चलता रहा, बट देन आफ्टर दैट व्हाट हैपेंड वाज द रिसर्चर्स शोड दैट दिस पर्टिकुलर मेडिसिन वाज डूइंग नथिंग टू कैंसर, कुछ और चीजों को क्योर कर रहा था, कैंसर को क्योर नहीं कर रहा था। देन दैट फेलो केम टू नो अबाउट दिस, he came back to the hospital in the emergency ward, again there was a collapse, so which means your mind can bring about so many changes in life, so ye aise se experiment jo hai ye variables ko control karna bahut zaruri hota hai, kaun se variables ko kahan aapne choda uska farak padta hai. The experimental method kya hai, it is a systematic scientific approach, systematic ek ek jis system se aapne dekhna hai, scientific ऑब्जर्वेशन जो है बिल्कुल आपकी ऑब्जेक्टिव होनी चाहिए, टू रिसर्च इन विच द रिसर्चर मैनिपुलेट्स वन और मोर वेरिएबल्स, एक वेरिएबल को भी मैनिपुलेट कर सकता है, दो को भी कर सकता है, एंड कंट्रोल्स मेजर बाय एनी चेंज ऑफ एनी अदर वेरिएबल, और जो भी कोई और वेरिएबल बीच में आ रहा है इंटरफेयर कर रहा है, या तो उसको कंट्रोल करेगा कि ताकि वो इन्फ्लुएंस न डाले, या उसको वेरी करके देखेगा, और फिर देखेगा जो आपका डिपेंडेंट वेरिएबल है जो आप स्टडी कर रहे हो, जैसे इस केस में कैंसर की रिकवरी को स्टडी कर रहे थे, फिर आप स्टडी करेंगे कि भी उसका फर्क पड़ा कि नहीं पड़ा। नाउ एम्पिरिकल रिसर्च व्हाट इज इट कंसिस्ट ऑफ, अभी हमने बात कर ली काफी एक्सपेरिमेंट्स की, अब व्हाट इज इट, एक्सपेरिमेंटेशन इंटरप्रिटेशन ऑफ रिजल्ट्स एंड प्रेजेंटेशन ऑफ रिजल्ट्स। सबसे पहली चीज है कि हम एक्सपेरिमेंटेशन करते हैं, उसके बाद रिजल्ट्स को स्टैटिस्टिकली स्टडी करते हैं, प्रेजेंट करते हैं रिजल्ट को, देन ओरिजिनेट विद अ क्वेश्चन और अ प्रॉब्लम, वो जो मैंने आपको डायग्राम दिखाया था, आपकी जिंदगी में क्वेश्चन जरूर होता है, ऐसा क्यों हुआ, व्हाई डिड दिस थिंग हैपन, वो व्हाई हाउ व्हेन, ये क्वेश्चन जो है ये आपके दिमाग के अंदर होते हैं, दिस रिक्वायर्स अ क्लियर आर्टिकुलेशन ऑफ अ गोल,
आर्टिकुलेशन ऑफ अ गोल क्या था, आपने डिजाइन केयरफुली बनाया है, किन टूल्स को आप यूज करोगे, किसके ऊपर डेटा जेनरेट होगा, चूहों पे भी काम करोगे तो एल्बिनो पे करोगे कि घर के जो मोटे मोटे चूहे होते हैं उनके ऊपर करोगे, किन चूहों पे काम करोगे, हाइब्रिड पे करोगे, प्योर वैरायटी पे करोगे, ये सब चीजें फर्क डालती हैं। यहाँ पे मैं आपको एक फार्मेसी वालों की रिसर्च थी, मैं आपको तो ये काम है, आप बहुत लोगों को बहुत तरह पढ़ाती रहती हूँ, फार्मेसी वालों की रिसर्च थी कि जिन्होंने काम मुनीरा बुकोपक पे किया था, ये आपकी होती है आयुर्वेद में भी आता है ना ब्रह्मी, ब्रह्मी का नाम सुना होगा ना आपने, ब्रह्मी तेल भी लगाते हो आप सब में और कहते हैं ब्रह्मी से बड़ा फायदा होता है, लेकिन ब्रह्मी का भी आप कमाल देखिए, उस इन फार्मेसी वालों ने जो स्टडी किया तो जो हरिद्वार की ब्रह्मी थी नील ब्रह्मी और जो कलकत्ता के मुहाने की ब्रह्मी थी मतलब समुद्र के किनारे की ब्रह्मी थी, उन दोनों का इफेक्ट फर्क था, थी तो दोनों ब्रह्मी लेकिन किस सॉइल में वो पैदा हुई वो फर्क हो गया। तो मैं सोच रही थी कि हाँ देखो अब कह रहे ना कि बठिंडा में बहुत कैंसर हो रहा है, बहुत कैंसर हो रहा है, तो कुछ ऐसी चीज हो रही है कि सॉइल में हमारे केमिकल्स अंदर तक चले गए हैं, तो जो भी खाना वो खा रहे हैं, चाहे गोभी का फूल खा रहे हैं, चाहे आलू खा रहे हैं, चाहे प्याज खा रहे हैं, चाहे नींबू खा रहे हैं, उन सब में वो केमिकल्स आ रहे हैं, एंड दैट इज द रीजन व्हाई कैंसर इज कमिंग लाइक अ रैपिड डिजीज, फैले जा रही है पूरी तरह से। तो ये मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि आपने क्या कंट्रोल किया और क्या नहीं कंट्रोल किया, ये बहुत माने रखता है। देन फॉलो स्पेसिफिक प्लान और अ प्रोसीजर मेथड, उसको आप चेंज नहीं कर सकते। अगर आपने ये लगाई है टाइम शेड्यूल कि भी इसकी हमने फंक्शनिंग 15-15 मिनट बाद देखनी है, तो आपको 15 मिनट बाद ही देखनी पड़ेगी, क्योंकि 16 मिनट पे आके कुछ चेंजेस आ सकते हैं, तो यू हैव टू बी वेरी एक्यूरेट, टाइमर लगाना पड़ता है और 15 मिनट तो 15 मिनट करना पड़ता है। मुझे याद है हम साइकोलॉजी में हमारे ऐसे एक्सपेरिमेंट्स होते थे, जैसे चूहों को ऊपर करा रहे हैं तो उनको वोल्यूसेस गिन रहे हैं, तो रात के 12 बज जाते थे, आके फाड़ के देख रहे हैं इतने वोल्यूसेस किए कि नहीं किए। टाइम फैक्टर इज वेरी इंपॉर्टेंट। देन रिक्वायर्स कलेक्शन एंड इंटरप्रिटेशन ऑफ डेटा। ठीक, आपने डेटा कलेक्ट किया है और उसको इंटरप्रेट कीजिए, ठीक तरह इंटरप्रेट कीजिए, दैट मेक्स अ लॉट ऑफ डिफरेंस। एंड आई कैन अश्योर यू सम ऑफ द साइंसेस कैन रियली प्ले हैवक। फॉर एग्जाम्पल हमारी यूनिवर्सिटी में एक ऐसा केस हुआ था जहाँ पे उन्होंने जियोलॉजी का केस था, जियोलॉजी में होते ना फॉसिल्स होते हैं, तो उन्होंने फॉसिल्स कह के कि ये हिमालयन में फॉसिल्स निकले थे, निकले विकले कोई नहीं थे, उन्होंने नकली सारा डेटा वेटा बना के बाहर छपा दिया, बड़ी तारीफ हुई, अरे हिमालयन फॉसिल्स, ये फॉसिल्स निकल आए, ये हुआ हिमालय में ये फॉसिल्स हैं। फिर कितने साल बाद पता चला कि वो फॉसिल फुसल तो सब नकली थे, वो फॉसिल थे ही नहीं, और फिर दैट पर्सन प्रोफेसर ये बड़े कुछ लगे हुए थे, बड़े अवार्ड मिले थे सारे, उनसे वो चीनी गई चीजें। सो रिसर्चर हैज टू बी वेरी केयरफुल कि आपके कोई गलत रिजल्ट भी आ रहे हैं नहीं भी आ रहे, उनको भी उतना एक्सेप्ट करो जितना के आ रहे हैं तो एक्सेप्ट करो। अब ये सारा है रिसर्च डिजाइन का हिसाब किताब, उसको देखिए। इधर आप देखेंगे लेफ्ट साइड पे है कि आपकी एक्सप्लोरेटरी रिसर्च हो रही है, एक्सप्लोरेटरी रिसर्च है, और दूसरी तरफ कंक्लूसिव रिसर्च है कि आपने कोई चीज निकाल के कैटेगोरिकली रखनी है। वहां पे आप देखेंगे एंड में क्या आ रहा है, एक्सपेरिमेंटल रिसर्च आ रही है, जो कंक्लूसिव करना है, जो आप कहते हैं कि भी 2+2=4 होना चाहिए, वो वहां पे एक्सपेरिमेंटल डिजाइन होता है। और ये जो है एक्सप्लोरेटरी रिसर्च है, इसके अंदर आप You're not very sure of things, but qualitative चीजें आ जाती हैं, आपकी hierarchical research आ जाती है, और कई in between चीजें आ जाती हैं, जैसे case studies आ गई आपकी, experiential चीजें आ गई, descriptive चीजें आ गई, और ये सब research है, ये नहीं कि research नहीं है, qualitative भी research है। फिर आपका ये आता है research design, एक तो है exploratory research design, कि आपके पास अभी कोई पीछे स्टडीज भी नहीं है, कुछ लेना देना नहीं है, आपको एक चीज दिमाग में आई कि ऐसी चीज ये हो सकती है, कैसे हो सकती है, तो फिर आप एक्सप्लोरेटरी स्टडीज करते हैं, आप करके देखते हैं कि ऐसा हुआ तो ऐसा हुआ, ऐसा हुआ तो ऐसा हुआ। या मैं आपको अपनी काफी पुरानी, अब तो होगी ये रिसर्च कोई 35-40 साल पुरानी रिजल्ट है, रिसर्च है, ये मैंने स्कूल के बच्चों पर की थी कि इंटेलिजेंस शुड बी कोरिलेटेड टू एकेडमिक परफॉर्मेंस।
तो जो रिजल्ट आए उसमें कोरिलेशन दोनों में जो था वो 0.4 से ऊपर ही ना जाए, 0.40 से ऊपर ही ना जाए. इसका मतलब ये था ओनली 40% वॉज बींग अकाउंटेड बाय इंटेलिजेंस. वॉट अबाउट 60%? 60% वॉज नॉट बींग अकाउंटेड बाय इंटेलिजेंस एट ऑल. और कुछ ग्रुप में तो 0.20 आया, मतलब 80% वॉज नॉट अकाउंटेड बाय इंटेलिजेंस एट ऑल. तो फिर अब ये एक्सप्लोरेटरी रिसर्च मिली में क्यों ऐसा हो रहा है. फिर मैंने कहा अच्छा हो सकता है मोटिवेशन इनकी लो है. फिर मोटिवेशन के साथ करके देखा, मतलब मोटिवेशन निकाल के पार्शल आउट करके इंटेलिजेंस वो करके देखा, 0.05 का फर्क पड़ा, ज्यादा नहीं पड़ा. फिर कुछ ग्रुप के अंदर मैंने कहा अच्छा हो सकता है पर्सनैलिटी कैन मेक अ डिफरेंस, बिकॉज कुछ मेरी स्टडीज में ऐसा आ रहा था कि जो एक्सट्रोवर्ट होते हैं या वेरी आउट गोइंग सोशल बहुत होते हैं तो उनका जो टाइम पीरियड ऑफ स्टडी होता है वो जरा कम होता है. दे गेट डिस्ट्रैक्टेड, उनको इनिबिशन जल्दी शुरू हो जाती है. अगर वो 40 मिनट पढ़ते हैं उसके बाद उनको लगता है थोड़ा सा ब्रेक ब्रेक होना चाहिए. लेकिन जो इंट्रोवर्ट है उसकी इनिबिशन स्लो होती है, वो कंसंट्रेट ज्यादा कर सकता है तो वो एक घंटा लगा लेता है. तो मैंने कहा चलो ये करके देखें भी एक्सट्रोवर्ट और इंट्रोवर्ट कुछ हो रहा है इनकी वजह से, इनकी परफॉर्मेंस ये फर्क आ रहा है. लेकिन वो भी अनदर 0.1 या 0.1.5 मिल गया डिफरेंस और आ गया, लेकिन ज्यादा नहीं आया. ये एक्सप्लोरेटरी करते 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 कहा कि कुछ ऐसी चीज हो रही है कि इंटेलिजेंस होते हुए भी ये लोग नहीं कर पा रहे. फिर मैंने कहा कि अच्छा चलो मेथडोलॉजी ऑफ एग्जामिनेशन करके देखें क्या हो रहा है. तो करके देखा, जब तो उनको दें ओरल टेस्ट तो उनके मार्क्स 20 on 20 आ रहे हैं, और जब दें रिटन टेस्ट तो वो 20 से 5 पे जाते थे. एंड दैट वॉज द बिगिनिंग ऑफ डिसलेक्सिया. वो तारे जमीन आपने अब देखी है ना, वो मैंने तारे जमीन एक्सप्लोरेटरी रिसर्च से 35 साल पहले डिस्कवर की थी. मेरे स्टूडेंट्स आज भी कहते हैं मैडम किया तो आपने काम कब तक था, अमीर खान ने अब तारे जमीन में बनाई. तो हाँ अब वो होता है. एंड दैट इज जैसे मुन्ना भाई में कहते थे ना केमिकल लोचा है, आपने देखी है मुन्ना भाई केमिकल लोचा. तो वाकई न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर होता है जिससे कि बच्चा समझता है लेकिन जब लिखता है तो गड़बड़ लिखता है. अगर आपको कहो लिखो द तो वह एच टी ई लिखेगा, आप कहो लिखो छे तो बच्चे बनाने की जगह नौ बनाएगा, उल्टी उल्टी चीजें बनाएगा. सात आप कहोगे यूं बना तो सात को उल्टा बनाएगा या सात को नीचे खड़ा करके उल्टा बनाएगा. ये एक तरह का केमिकल लोचा है, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है. तो इसमें आपकी एक्सप्लोरेटरी रिसर्च चलती है कि नई चीज आपने कुछ फाइंड की. अब नासा वाले जो जाते हैं ऊपर कभी मार्स कभी सैटर्न में जाते हैं, उनके टूट भी जाता है खत्म भी हो जाता है, लेकिन वो एक्सप्लोरेशन करने जा रहे हैं ना कि क्या वहाँ पानी है, क्या वहाँ ऑक्सीजन है, क्या वहाँ लोग जिंदा रह सकते हैं. दिस इज एक्सप्लोरेटरी रिसर्च, वेरी मीनिंगफुल एंड येट इट कैन बी फेलियर इट कैन बी सक्सेस. देन द कंक्लूसिव रिसर्च डिजाइन में क्या आप लेते हैं, कॉजल रिसर्च डिजाइन. वेरिएबल ए इज द कॉज, इट विल लीड टू वेरिएबल जेड एज रिजल्ट, कॉजल रिजल्ट कॉजल होगी. पर डिस्क्रिप्टिव रिसर्च भी होती है इसमें थोड़ी बहुत, और क्रॉस सेक्शनल रिसर्च भी होती है. एक ग्रुप से दूसरे ग्रुप को कंपेयर किया और क्रॉस सेक्शन में देखा, और आपकी लॉन्गिट्यूडनल रिसर्च भी हो सकती है. अब कई जगह क्या होता है कि आप एक ही बच्चे को स्टडी करते हैं और उसी में देखते हैं कि भाई अगर ये फैक्टर्स थे जेनेटिक उसके तो बड़ा जैसे होता गया क्या हुए, उसकी डेवलपमेंट क्या हुई, और वो फिर लॉन्गिट्यूडनल स्टडीज हो जाती हैं. ये लॉन्गिट्यूडनल और भी होती हैं कि आपने जैसे मेडिसिन देखा, जैसे कैंसर की डिजीज में काफ़ी ऐसी मेडिसिन हैं जो लॉन्गिट्यूडनल हैं, तो उनका देखते हैं लॉन्गिट्यूडनल में क्या क्या इफेक्ट हो रहा है. और कई लॉन्गिट्यूडनल इफेक्ट में कैंसर को तो ठीक करते हैं लेकिन और चीज़ों को वो ख़राब कर देता है, तो वो आफ्टर इफेक्ट्स क्या हो रहे हैं. अब देखिए जैसे एंटीबायोटिक्स का अब बहुत आ रहा है कि ऐसे उसका फ्री यूज नहीं करना चाहिए, बिकॉज एंटीबायोटिक्स से आपका बॉडी रिजिस्ट करने शुरू करता है, रेजिस्टेंस हो जाती है, एंड देन इट डजंट इफेक्ट एनी मोर. बट इफ यू कीप ऑन टेकिंग लॉट ऑफ ऑगमेंटिन, लॉट ऑफ एनी एंटीबायोटिक फॉर दैट, ऑगमेंटिन तो काफी स्ट्रॉन्ग मैंने यूज किया है, माइनर फॉर्म ऑफ एंटीबायोटिक्स ऑल्सो, द फर्स्ट थिंग यू नोटिस after consistent taking, your intestinal function will stop functioning properly. You will start having your intestinal problem, flatulence hoegi,
पेट में दर्द होगा, सिट्टी होनी शुरू हो जाएगी, एंड देन यू विल हैव टू टेक सम मेडिकेशन टू क्योर योर इंटेस्टाइनल प्रॉब्लम. सो इसका मतलब ये है कुछ दवाई जो ठीक कर रही है वो कुछ चीज आपकी बिगाड़ भी रही है, क्योंकि एंटीबायोटिक क्या करती है, आपके अनहेल्दी सेल बॉडी में जर्म्स होते हैं उनको मारती है, पर उसके साथ आपके हेल्दी जर्म्स भी तो खत्म हो रहे हैं. एंड इंटेस्टाइन वी नीड लॉट ऑफ दोज हेल्दी जर्म्स टू बी एबल टू डाइजेस्ट योर थिंग. तो उसके साथ आपको क्या लेना पड़ता है, आप कोई ऐसी चीज दीजिए जो आपको इसमें करती है, जैसे वो क्या मुझे नाम भूल रहा है, जैसे दही होता है, दही आपके इंटेस्टाइन को जाके हीलिंग करता है. तो आपने एंटीबायोटिक लिया तो साथ में दही जरूर खाओ, उससे फर्क पड़ता है. ये मैं सिर्फ थोड़ी चीजें आपको ऐसे बता रही हूँ कि मतलब एवरीडे लाइफ में भी ये हमारे एक्सपेरिमेंटेशन होते रहते हैं, एंड दिस कुड बी लॉन्गिट्यूडनल स्टडीज. फिर आप देखते जाओ भी बच्चे को खिलाई तो क्या हुई, ये बच्चा बड़े होकर ये दवाई खाता रहा फिर क्या हुआ, डोज बढ़ाते रहे तो क्या हुआ, एंड दिस बिकम्स अ लॉन्गिट्यूडनल स्टडी. बट ऑफ कोर्स इट टेक्स लॉट ऑफ टाइम एंड लॉट ऑफ एफर्ट एंड लॉट ऑफ मनी टू डू लॉन्गिट्यूडनल स्टडीज. देन एक्सपेरिमेंटल डिजाइन में अब ये देखिए कंपेरिजन है. ये टिपिकल हमारा एक्सपेरिमेंटल डिजाइन आ गया है. देयर इज एन इवेंट एंड यू वांट टू कंपेयर वन ग्रुप टू अनदर ग्रुप. जैसे कि यू हैव अ कंट्रोल ग्रुप. नाउ देन द कैंसर केस आल्सो देयर आर मेनी स्टडीज ऑफ कैंसर इन व्हिच वन ग्रुप इज गिवन ओनली से कीमोथेरेपी एंड द अदर ग्रुप एक्सपेरिमेंटल ग्रुप इज गिवन कीमोथेरेपी एंड मेडिटेशन. And consistently, the studies have shown that the group given medication, chemotherapy, along with meditation, shows better recovery than the group which is given only chemotherapy. So somewhere mind is affecting your body. And if some people claim that with your thought process, you can change the functioning of your body. What does yoga do? Yogasana do? Yogasana is not just asana. It is the totality of your life. You begin with yam, niyam, pratyahar, dharana, dhyan, and then your asana. This is one part of it. So if you start with cleansing of your mind, bringing positive thoughts, and as I'm on various editorial boards, so here the journal is produced and the I was sent that paper and I was really very much interested in that because an engineer had done that work and he did that work on students who were preparing for their finals in engineering. I think they were doing M.Tech for engineering. And this group for 1 month sat and with breathing did Om. Om, like that. With slow breathing and Om for 1 month. And their performance was statistically significant to the control group who did nothing. But otherwise their ranks, etc., were comparable to each other. But the group which did this, they were performing statistically better than the group which was not doing Om. So somewhere, your internal vibrations, your mind, it does affect your totality of functioning. So here, the same thing is that you do experimental groups, post-stress group. Now, I'll give you one of my own studies that was done on industrial sector. And I was the first person in India to work on obsolescence. Obsolescence means that aap industry mein kaam kar rahe hain aur phir aap obsolete hote ja rahe hain. Woi, kehte na, makhi pe makhi mare ja rahe hain. And you are not doing anything new. You are not creative anymore. Now, after doing study of obsolescence, my student was working with me for his doctoral work. He was from MDI, Gurgaon. And I said, now something is happening because kuch reh rahi hai cheez exploration mein. I said, let's do something. Let us put this test to test again. And let us use two groups, one experimental group, one control group. MDI mein aate rehte the training ke liye log. So I said, okay, for 1 month. First of all, we'll give this test and see what is the obsolescence score. Then we will give training, input by training, and then see the results again. And yes, lo and behold, it was a wonderful experience to see the results. After giving the input by training, obsolescence decreased significantly.
significantly. And if obsolescence decreases, work performance increases. Obsolescence decrease, work performance increase. So this was something, an eye-opener, and I received a lot of applaud, and this thing is published in a book, a chapter, full chapter in a book. And on the basis of his PhD, my student, he got a wonderful position, and he's a professor now of and director of a management institute on the basis of this particular work. So we have a pre-post and post-test design, experimental, we control condition, give some time, input, and then see what happens. And then compare. And then, now, this comparison can, again, you can see at the bottom, it can is taking back again to your control group. Now, what if control, by chance, if this happens that the control group and the post-test functioning is not bringing any change, or maybe control group is doing better. Then again, your research starts that what happened in the control group that led to better performance. Then you start your research. So, one research gives another research, another, third, fourth, and goes on and on and on. Then types of study designs. Here, one is your experimental design, one is observational design, in which you don't control conditions, but things happen as they are happening. And you make observation. Now in experimental, aap kya kar rahe hain? Bilkul control, har cheez, everything is controlled, variables are controlled, their change, quantum of change also is controlled, the magnitude is controlled, and then you study the. But in observational, aapki longitudinal study bhi observational hai, case study bhi observational hai, cross-sectional bhi observational hai. All these studies where you make observational, or you go to a field and you make expert, like in psychology, we have animal psychology also. In animal psychology, okay, yes, we can catch hold of a few albino rats and do experiment on that, or maybe thode se monkeys ko pakad ke liyao, but mostly it is done in the field. You can't catch hold of those animals and bring them home. But in the field, you mark the animal, you do certain manipulation, and then see what is happening. So those are field experiments. Okay, now in experimentation, why do we perform experiments? Exploration. Kuch nahi cheez dhoondna, kuch nahi cheez find karna. Try to get our head around an issue. Yahan pe aap kya kar rahe hain? Aap comparison kar rahe hain. A compared to B. Which is better, A better or B better? Compare two or more things, algorithms, explanation, explain how and why some property works and some property does not work. Ye wala salt work kar raha, ye wala salt work nahi kar raha. Demonstrations, demonstrating a point, a proof of concept, etc. And theory validation. And now, so like theory of relativity, so many studies followed that, and there were studies which really questioned that also. Even the thing, Newton's theory of gravitation, well, that also was questioned, because a theory is put across that this is also under a question mark in the examination. And to examine that, again, you do experimentation. And then sometimes those experiments were faulty, which questioned that, and the experiment were rejected. So it goes on, the research doesn't stop, it goes on and on and on. Acha, aapko break to nahi deni hogi na? Okay. Now, what is the method? Because we talk of experimental. It is an organized approach to scientific experiment, organized approach. You saw the first diagram that I showed you, everything was very systematic. Plan containing a source, goal, path to get there. You plan, ye hamara source hai. This is our population which we are going to work. Population mein hum aurton pe kaam kar rahe hain, hum chuhon pe kaam kar rahe hain, hum billiyon pe kaam kar rahe hain, hum falani tarah ke bakopa muneri pe kaam kar rahe hain, plant pe kaam kar rahe hain. Jo bhi aap jis cheez pe kaam kar rahe hain, aap usko plan karte hain, aur kis tarah ke ye population mein se sample aap nikalenge, because sample aapka accurate hona chahiye. Then aapka goal kya hai? What is your purpose? Why are you doing this? And then a path to get. And then now what experimental design will you use? What data will you collect? How that data will be collected? Now collection of
of decisions about conducting experiments and obtaining interpreting results. आप collect करते हो, experiment करते हो, फिर उसको interpret करते हो. और यहाँ पे very interesting because I sit on various research committees and then PhD theses are analyzed and their synopsis are analyzed. One thing I find is that children do write a lot of things, but they don't see how to interpret their conclusion. For example, there is such a thing as directional hypothesis and a null hypothesis. And they may give a directional hypothesis, and then when I ask them, okay, now you have given a directional hypothesis, your t-tailed test will be one-tailed. But if you give a null hypothesis, it's going to be two-tailed. What is the difference in this? They have no clue. Now, you have to be very clear when you are interpreting result, why have you done this? And these results mean what? Even if it says, okay, null hypothesis has been rejected. Okay, if it has been rejected, then what is the direction that it is giving? That you have to see. Then, without a sound method, agar aapka methodology sound nahi hai, I'll give you an example. Like in psychology, what happens sometimes, what students do? Management, what students do? They do incidental sampling. Normally we say, okay, be random sampling low, quota control sampling low. Some criteria has to be there for sampling. Toh kahenge incidental sampling hai. तुम आ गए तुम पे भर लिया तुम आ गए तुम पे भर लिया तुम आ गए तुम पे भर लिया जो हमें मिल गया उस पे भर लो. नाउ यू कैन कमिट लॉट ऑफ एरर. जो आ गया भर दिया आपने, जो आ गया भर दिया. नाउ मैनेजमेंट में आई रिमेम्बर वन गर्ल हैड ब्रॉट हर रिसर्च प्रपोजल 5000 पे डेटा कलेक्ट करूंगी बॉम्बे दिल्ली अहमदाबाद यहाँ वहाँ सारा पूरे हिंदुस्तान में. मैंने कहा तुम्हारा प्लान अगले जन्म तक का है मेरे ख्याल में करने का. क्यों? मैंने कहा ये सब करते करते तो अगला जन्म ही होगा. बिकॉज हाउ आर यू गोइंग टू कंट्रोल द सैंपल ऑफ बॉम्बे एंड द सैंपल ऑफ तमिलनाडु एंड द सैंपल ऑफ बंगाल एंड द सैंपल ऑफ पंजाब. मैंने कहा डू यू थिंक कल्चरली दे आर वन एंड द सेम थिंग. हाउ विल यू यूनिफाई देम ऑन द वेरियस कल्चर. फिर कल्चर वेरिएबल विल कम इनटू द पिक्चर. तो फिर मैंने कहा इसकी जगह एक जगह लेके करो जहाँ एक कल्चर हो और फिर उनके पैरामीटर्स ढूंढ के करो सारा. Then I pruned that whole thing and brought it down to about 1,000 or ek jagah. Kehti hai, thank you so much. Aapne meri zindagi bacha li. Maine kaha, aap to apni zindagi kuwe mein chalang maarne ke liye baithe baithe the. So if you don't have a sound method, you are going haywired. Phir aap nakal maarte hain, cheating karte hain, plagiarize karte hain, sab aisi cheeze karte hain. Now, without sound method, what happens is restricted to many exploratory experimentation. अच्छा ये करके देख लेते हैं, अच्छा वो करके देख लेते हैं, ये भी नहीं ठीक निकला, ये भी नहीं ठीक निकला, तो क्या ठीक निकला? It can also you are using some sort of intuition, but no real answer emerges. Intuition use करना बुरी बात नहीं है, ये नहीं मैं कहूंगी, लेकिन focus तो होना चाहिए ना, focus है ही नहीं है कम. Then it is difficult to justify results. ऐसे इस तरह का हो without any sound methodology, you can't justify the results that you are finding. But if your methodology is sound, to kya hota hai? You allow full range of types of experimentation. Then you plan your experimentation beforehand and they follow step by step by step. Then can be used to determine clear answers. Naturally, because you are going systematically, clear answers can be determined. And then it facilitates justification of results. Aapke results kya hai, unko aap justify karte hain. अब मैं आपको डिजाइनिंग पे ला रही हूँ. किस तरह का डिजाइन बने, कैसे बने. सिलेक्टिंग अ प्रॉब्लम डोमेन, उसकी रेलेवेंस क्या है, व्हाई डू यू वांट टू डू इट, व्हाट इज द पॉइंट ऑफ द प्रॉब्लम डोमेन, व्हाट आर यू फोकसिंग ऑन, क्या आपकी हाइपोथेसिस में से निकलेगी, व्हाट डू यू होप टू लर्न, व्हाट आर योर एक्सपेक्टेशंस आउट ऑफ इट, दैट इज हाइपोथेसिस, एंड व्हाट कैन नॉट बी लर्न, और क्या चीजें ऐसी हैं जो आपके कंट्रोल के बाहर है, आप कर ही नहीं सकते. एंड डू नॉट पिक प्रॉब्लम्स विदाउट रीजन और पर्पस जस्ट बिकॉज इट इज कॉमनली यूज्ड. आई सी अ नंबर ऑफ केसेस लाइक दैट के ये चार लोगों ने किया था काम, मैंने भी कर लिया. तो मैंने कहा फिर तुमने नया क्या किया. इफ फोर पीपल हैव ऑलरेडी वेस्टेड दैट टाइम ऑन द सेम प्रॉब्लम, यू आर फिफ्थ आई एम गोइंग टू वेस्ट द टाइम अगेन. यू हैव टू गिव रिसर्च मीन्स कुछ खोज करो, कुछ नई चीज उसमें डालो. सो वन हैज टू बी वेरी केयरफुल.
देन बिग प्रॉब्लम जब करें सिंपल होने चाहिए, सेलिंग टेंडर बड़ा सा इतना प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए जिस हैज मल्टीपल वेरिएबल्स एंड यू कैन नॉट सॉर्ट आउट द वेरिएबल्स. इट शुड बी सिंपल फोकस. लाइक आई गिव यू एग्जांपल ऑफ दैट मैनेजमेंट स्टूडेंट, शी वाज डूइंग ऑल ओवर इंडिया बट नॉट कीपिंग कंट्रोल ऑफ द कल्चरल फैक्टर्स एंड शी वुड हैव बीन इन अ मेस. देन डेमोंस्ट्रेटिव अ पर्टिकुलर प्रॉपर्टी ऑफ प्रॉपर्टीज. Now you have to be very clear. If it's a one property, it's another design. If it have two properties, it's another design. Then illustrative of interesting problem of the study. Then consistent with the existing relevant studies. Do a lot of research on the studies which have already been done, and then make a review of those studies, and then analyzable and understandable. Can you use proper statistics on that, on the data that has generated, and then can you understand after what you have done? Then designing experiments. Now, in this, what you do, you make experimental groups. Then you see what are the factors that you are going to study for those experimental groups. What are the levels of these factors? Is there any hierarchy of the factors? That is the hierarchical problem. Then formulate hypothesis. क्या आपकी expectations हैं? What are you expecting out of your research? What is being compared? If you are comparing, what are you trying to compare? Variable A with variable B or C or D, whatever you are doing. How much do frivolous groups cost you? That you have not controlled those groups, yet those groups are affecting your data. And prioritize the group. Which group are you taking? That must be prioritized. Now, experimental design process. Ab aapne bana liya sara kuch, ab kaise aap karenge? Two kinds of data gathering methodologies. Ek observation hai, ek experimentation hai. ऑब्जर्वेशन का ऑलरेडी आई टॉक्ड अ लॉट. एक्सपेरिमेंटेशन का भी आपको काफी बता चुकी हूँ. कॉज इफेक्ट वेरिएबल्स को आपने लेके चलना है. वेयर यू हैव इंडिपेंडेंट वेरिएबल एंड डिपेंडेंट वेरिएबल. नाउ यू गिव ट्रीटमेंट वर्सेस कंट्रोल ग्रुप. इन कंट्रोल ग्रुप यू डोंट गिव एनी ट्रीटमेंट, यू डोंट इंटरजेक्ट एनी वेरिएबल, बट इन द एक्सपेरिमेंटल ग्रुप यू डू गिव सम न्यू ट्रीटमेंट, सम न्यू वेरिएबल एंड देन सी द रिजल्ट्स ऑफ दैट. एंड असाइनमेंट बाय द एक्सपेरिमेंटर. Now, there are some things which, if they follow sequentially, like A, B, C. Now, A may have effect on B, B may have effect on C. Then you do counterbalancing. That design would be A, B, C, C, B, A. You get my point? A was in the beginning, B was second, C was third. Now, the next round, you start with C fourth, your B is fifth, and A6, A comes along. So there's counterbalance. Statistical assumption. You must be very careful. आप क्या statistics लगा रहे हैं? Parametric है, non-parametric है, क्यों है, क्यों नहीं है? This must be beforehand you do the experiment. Now वो तो hardcore experiment नहीं है, ना quasi experimental. Sometimes you cannot. I mean, certain variables are not within your hands. You can't do anything about them. Then you come to quasi-experimental methodology. This relates to a particular type of experiment or study in which one has little or no control over the allocation of the treatment or the factors being studied. Kuch factors aise hain jinko aap control nahi kar pa rahe. Wo ho rahe hain, lekin aap unko control nahi kar pa rahe. Again, I'd like to take a human sample, an example from the human sample. Can you control the emotional level of your subjects? And supposing you are doing some, giving some task which involves a lot of IQ, intelligence factor, but the individual on that particular day has had a fight with his wife and is coming to do the task. Do you think the score would be okay? I have done this work and I found that when a person is in depression or anger, IQ scores go down by 10 points, up to 10 points. So, what are you doing? This is not within your control. So, what will you do? You research, leave a little bit, you will do. Then what you do randomization. And you increase the number of sample randomization. Karke. Another unique element often involved in this experimentation method is use of series analysis, both interrupted and non-interrupted. Series, dekhe. इंटरप्टेड ले लीजिए, नॉन इंटरप्टेड ले लीजिए और फिर उसको देखिए. दीज आर क्वाजी एक्सपेरिमेंटल डिजाइन. एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं आप, कंट्रोल कर रहे हैं, बट सर्टेन वेरिएबल्स आर नॉट अंडर योर कंट्रोल. सो व्हाट डू यू डू? देन यू यूज दिस
series, non-series wala. Okay, now I'd like to give you an example of an expo study. I was telling you, not about, I think 25, 30 years ago, there was a total solar eclipse, and that was visible at Rajasthan. And up to pata nahi paida ho chuke honge tab tak, but lekin you wouldn't be knowing about this. But I, of course, as psychologist, many psychologists also took part in that. And they had a lot of stories about this, that you see a total eclipse affects a pregnant person. और आपने हिंदुस्तान में देखा होगा क्या ना, इसको ये काला धब्बा है, ये सोलर एक्लिप्स की वजह से काला धब्बा हो गया था. तो दिस फैमिली टेल्स आर देयर. नाउ दे सेड वी वांट टू स्टडी एंड सी वेदर दिस रियली हैपेंस और इट डज नॉट हैपन. सो नाउ नो ह्यूमन बीइंग वुमन प्रेग्नेंट मदर वुड हैव ऑप्टेड कि मैं सोलर एक्लिप्स में खड़ी जाती हूँ, देखो मेरे बच्चे को क्या होता है, ऐसा तो कोई करने को तैयार नहीं था. सो poor animals, they can't say anything, so they caught hold of animals, they caught hold of rats, they caught hold of cats, dogs in Sanko, and now they exposed these animals at different period of gestation. Jaise human beings ka hota na, first trimester pehle 3 mahine, second trimester 6 mahine, last trimester 9 mahine. So in the first trimester these pregnant animals were exposed, उनको वहां रखा. सेकेंड ट्राइमेस्टर में भी एक्सपोज किया, थर्ड ट्राइमेस्टर में भी उनको एक्सपोज किया, एंड देन लॉन्गिट्यूडनली दे वेटेड टिल द ऑफस्प्रिंग वाज बोर्न. उसको फोर्स डिलीवरी नहीं कराई, ऑफस्प्रिंग वाज बोर्न, देन दे स्टडीड के क्या कुछ फर्क पड़ा है कि नहीं पड़ा. एंड सिंस देयर क्वांटिटी ऑफ एनिमल्स वर सफिशिएंटली लार्ज, दे फाउंड समथिंग वेरी इंटरेस्टिंग. इट वॉज ओनली इन द फर्स्ट ट्राइमेस्टर that the solar eclipse made any difference. Second or third ko koi fark nahi pada. So it means ki hamari jo hai na old wives tale ke 9ve mahine mein bhi mat jao, wo koi fark nahi padta, jao na jao makes no difference. But ha, pehle trimester mein maybe there is some sort of radiation which affects the fetus, but second semester ke baad bilkul koi fark nahi padta uske upar. Now this was a very major study as prospecto that solar eclipse does affect fetus when it is in the germination state, not when it is in the later stages of development. Wo human beings mein bhi aap dekhiye, third stage mein limbs vagara sab ban gaye hote hain, heart, intestine sab bani hoti hain, aankhein bani hoti hain, sab kuch bana hota hai. 7 mahine ka bachcha to paida bhi ho jata hai. Ha, it starts gaining weight, it puts on weight. So by the time वो 9 महीने का होता है, अगर 7 महीने का 1 किलो का पैदा होता है तो वो 2-3 किलो का पैदा होता है. It's only weight that gets. Now this means there's a lot of information. इसके बाद में तो जहाँ-जहाँ solar eclipse हुआ, they repeated this sort of experimentation. It is experimentation. आपने देखिए first quarter में, third, second quarter में, third quarter में animals को expose करा, control condition थी. अगर animals first quarter में भी पहले जर्मिनेशन के टाइम थे या जर्मिनेशन से सेकेंड वीक के टाइम थे, तो वो सारा कंट्रोल करके देखा गया. तो एक्सपेरिमेंटेशन तो हुई, लेकिन पीपल, आई मीन एक्सपेरिमेंटर डिड नॉट प्रोड्यूस अ सोलर एक्लिप्स. अब वो पूरा सोलर एक्लिप्स भी हो सकता था, थोड़ा सा पार्ट सन का रह भी सकता था, पर आप तो नहीं पूरा एक्लिप्स कर सकते ना. यू कैन ओनली सी दैट इफ दिस मच सोलर एक्लिप्स टेक प्लेस, देन व्हाट इज द रिजल्ट ऑन द प्रेग्नेंट female. Ex post facto designs continued. The assignment of participants to the levels of the independent variable is based on events that occurred in the past. This is where the name is derived from, ex post facto. Ab maine jo bataya usme kya tha, pehle stories thi ki pregnant auraton ko bacche jo hote hain wo affected ho sakte hain. So animals in different levels of pregnancy, first trimester, second trimester, थर्ड ट्राइमेस्टर के अलग अलग एरिया में उनको एक्सपोज किया गया. दिस इज व्हाट दिस मीन. दिस नॉन एक्सपेरिमेंटल रिसर्च इज सिमिलर टू एन एक्सपेरिमेंट बिकॉज इट कंपेयर्स टू और मोर ग्रुप्स ऑफ इंडिविजुअल विद सिमिलर बैकग्राउंड हु वर एक्सपोज टू डिफरेंट कंडीशन एज अ रिजल्ट ऑफ देयर नेचुरल हिस्ट्री. अब यहाँ पे क्या था, अलग अलग ग्रुप से ना, फर्स्ट ट्राइमेस्टर का ग्रुप था, सेकेंड ट्राइमेस्टर का ग्रुप था, थर्ड ट्राइमेस्टर का ग्रुप था, और उनको अलग अलग अपने कंपेयर किया. एक्सपेरिमेंटल डिजाइन तो हो गया. द ओनली थिंग दैट यू कुडंट डू वाज एक्सपोज्ड फैक्टर, कहता
कि जी सोलर एक्लिप्स नेचर ने अपने आप ही करके दिया था। अब पता नहीं कभी ऐसा भी होगा, शायद ल्यूनर एक्लिप्स का भी इफेक्ट कुछ होता होगा। ये तो कहते हैं ना कि जैसे आप समुद्र के किनारे जाएं तो जब मून फुल उसमें होता है तो बड़ी हाई टाइड आती है। तो मैंने खुद अपनी आंखों से भी देखा हुआ है, मद्रास की वो जो थी और बॉम्बे की, या देर तो कुछ तो होता है। और कुछ एक मिथ भी इसके साथ जुड़ी हुई है कि मेंटल हॉस्पिटल के साथ भी ये जुड़ा हुआ है कि जो असाइलम में होते हैं जब फुल मून होता है तो उनकी एंगर और रेवेज और उनकी डिजायर टू हिट पीपल और अटैक पीपल इंक्रीजेस। अब ये कितना होता है ये तो पूरा एमआरआई वगैरह लेके देखें, ब्रेन की सारी स्टडी करके देखें, तब पता चलेगा विद द कंडीशन ऑफ द मून कि ये होता है कि नहीं होता। और अगर होता है तो बहुत बड़ी चीज है, देन योर मेडिकल केयर विल टेक केयर ऑफ दैट। और अगर ये छोटे बच्चे में हो रहा है, जैसे ADHD बच्चे होते हैं, अटेंशन डेफिसिट और एग्रेशन वाले बच्चे होते हैं, कब उनका अटेंशन डेफिसिट ज्यादा हो रहा है, कब एग्रेशन ज्यादा हो रहा है, एंड डोंट थिंक दैट डॉक्टर कम टू नो अबाउट द चिल्ड्रन। आई नो ऑफ अ वेरी सीनियर डॉक्टर, शी केम टू नो दैट हर सन वाज सफरिंग फ्रॉम दैट ऑलमोस्ट व्हेन ही वाज एंटरिंग इनटू टीन्स। ये चीज अगर उनको पहले पता चल जाती तो शी कुड हैव लुक्ड आफ्टर द चाइल्ड इन अ मच बेटर वे। सो चीजें ये फायदेमंद है कि एक्सपोज फैक्टर हो गई, अब हम क्या करें। अब ये चीजें खत्म हो गई, अब हम बिल्कुल हार्ड कोर फैक्टोरियल डिजाइन पे आ रहे हैं, जहाँ पे लंच ब्रेक हो रही है। थैंक यू सो मच, आपको भी लंच ब्रेक दिख रही होगी। एक्सपोज फैक्टोरियल लंच ब्रेक, मुंह में पानी आ रहा है? हाँ आ रहा है। अब मेरा उठ गया ना। क्या कहूँ, आपका तो बहुत सही चल रहा है, मॉर्निंग में तो काफी ज्यादा प्रॉब्लम है। मेरे ख्याल में उनको जेन्युइन टी ब्रेक दे देनी चाहिए थी, दो घंटे बैठे हुए। नहीं अब तो खैर टाइम खत्म ही होने वाला है थोड़ी देर में, अब टी ब्रेक देने का कोई फायदा नहीं। चलो जब ठीक कर देंगे तो। मैं तो इतनी बार आ चुकी हूँ, हमेशा एकदम कुछ देखा है ऊपर। फिर जब वो हमसे बात करते हैं तो उनकी बात समझ ही नहीं आती। आप एक्चुअली क्या है ना कि जैसे आप बोल रही हैं तो आपका एक डिस्टेंस एक फिक्स है, और माइक लोग क्या कर रहे हैं, अननेसेसरी एक्स्ट्रा माइक यूज कर रहे हैं, और जरूरत है तो ऐसे मुंह लगा देते हैं, तो चिल्लाने की जैसी आवाज आती है। ओके, नाउ वी आर मूविंग टू अनदर एरिया, फैक्टोरियल डिजाइंस। दीज आर प्योर हार्डकोर एक्सपेरिमेंटल डिजाइंस। ओके, अ फैक्टोरियल एक्सपेरिमेंट इज एन एक्सपेरिमेंट हुज डिजाइन कंसिस्ट ऑफ टू और मोर फैक्टर्स, ईच विद डिस्क्रीट पॉसिबल वैल्यू ऑफ लेवल्स, एंड हुज एक्सपेरिमेंटल यूनिट्स टेक ऑन ऑल पॉसिबल कॉम्बिनेशन ऑफ दीज लेवल्स अक्रॉस ऑल सच फैक्टर्स। इस चीज का मतलब मैं आपको समझाती हूँ, मुश्किल नहीं है। इसका बहुत सिंपल मतलब यह है कि जब हम एक्सपेरिमेंटल डिजाइन में जाते हैं तो वी टेक मिनिमम टू फैक्टर्स। हम जैसे फॉर एग्जांपल आप एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, मैं साइकोलॉजिस्ट हूँ तो मैं तो साइकोलॉजी में से एग्जाम्पल दूंगी ना आपको फैक्टोरियल डिजाइन का। जैसे हम 2x2 देते हैं, हम लेते हैं एज ग्रुप ऑफ teens, which is 12 to 13. थोड़ा later group of teens लेते हैं 17 to 19. अब देखिए 13 से होता ना, 13 to 15 का जो होता है adolescence की earlier stages होती हैं, 17 to 19 जो है वो later stage of adolescence है। And I would like you to go inside your own cell when you were an adolescent and you were entering your teens. Didn't you change yourself? Aapke andar irritation aa gayi thi, your body developed and you were irritated and you were angry and you were to fight with your parents and revolt against your parents.
आप क्या क्या की तरह को भवन में चले जाते थे, खाना छोड़ देते थे, थिंग्स लाइक दैट. बट बाय द टाइम यू आर एंटरिंग 17 19 एडल्टहुड अप्रोच हो रही है, यू स्टेबलाइज अ लिटिल. सो द फर्स्ट टू द फैक्टर ए इज अंडर टू कंडीशंस, adolescent, earlier adolescent, later adolescent. The other two variables are males and females. Now, females develop earlier, males develop later. तो अब अगर हम ये 2x2 रखेंगे तो क्या होगा, एक condition में है दो groups, 13 to 15 and second group is 17 to 19. Further, 13 to 15 में male फीमेल 2x2 आ गया कि नहीं, और उसमें 17 और उसमें भी 2x2. तो अब इसके अंदर अगर आप वेरिएबल्स बनाए तो पहला क्या होगा, ए का 13 टू 15 मेल, अगर ए ही 13 टू 15 फीमेल, फिर बी का 17 टू 19 मेल, बी का 17 टू 19 फीमेल. तो चार ग्रुप्स हो गए कि नहीं हो गए 2x2, आप समझ आ गई है. दिस इज इट्स सो सिंपल. लेकिन अगर आपकी एक्सपेरिमेंटेशन ज्यादा है तो आई हैव डन सम वर्क इन विच आई वेंट इन टू 2x2x2 और 4x2x2. नाउ दैट वुड बी 4 × 2, 8 × 2, 16. तो यू हैड 16 ग्रुप्स विच यू वर स्टडिंग. और इफ यू हैड 2x2x2 देन 2 × 2, 4, 4 × 2, 8, एंड यू वर स्टडिंग 8 ग्रुप्स. It was not just four groups, as I've explained. You can keep on making it more complex, depending on. But ये होता है कि उन इतना complex जब आप बना लेते हो, interpretation करना बहुत मुश्किल होता है. ANOVA निकालते हो, उसके interactions निकालते हो, वो third level तक interactions आ जाते हैं. उनको interpret करना बहुत मेहनत का काम है. तो इसलिए it is better to keep it a little simpler rather than that. A full factorial design may also be called fully cross design. क्रॉस डिजाइन इसलिए कि आप इंटरेक्शंस देख रहे हैं. ओके, अब जैसे ये 2x2 भी है तो इसमें इंटरेक्शंस हैं. इंटरेक्शंस किसके हैं, द एज फैक्टर एंड द सेक्स फैक्टर. अब हो सकता है कि फीमेल जो हैं वो 17 19 पे मोर बैलेंस्ड हैं, मोर रेस्टेड है देन बॉयज, दे आर स्टिल ग्रोइंग. सो वो इंटरेक्शन आपका आ रहा है. सच एन एक्सपेरिमेंट अलाउ स्टडिंग द इफेक्ट ऑफ ईच फैक्टर on the response variable. अब आपका response variable है यहाँ पे, maybe you could take level of anger. Okay, कितना गुस्सा आता है दिन में, कितनी बार आता है. Now this is your dependent variable. हो सकता है in the age group 13 to 15 लड़कियों का गुस्सा ज्यादा है, but 17 to 19 गुस्सा कम है. लेकिन लड़कों का 13 टू 15 कम है, 17 टू 19 ज्यादा है. तो आ गई ना आपकी फाइंडिंग इसके में, ये चीज जो है, ये वाला ये एक्सपेरिमेंटल डिजाइन है पूरा. एज वेल एज द इफेक्ट्स ऑफ इंटरेक्शन बिटवीन द फैक्टर्स, इंटरेक्शन है वो भी. अब इसमें क्या है, लड़कियां यंगर एज पे गुस्सा ज्यादा दिखाती हैं, लड़के ओल्डर एज पे ज्यादा गुस्सा दिखा रहे हैं. यू गेट माई पॉइंट दिस थिंग, ठीक है जी. आप ठीक कह दो तो फिर ठीक है, उनको समझ आ गई. मेरे पास, मैं बहुत खुश नसीब हूँ कि एक मेरे पास बैठे हैं सामने जो मुझे डायरेक्टली भी सुन रहे हैं और मुझे फीडबैक दे रहे हैं. आप तो फीडबैक दे नहीं रहे तो पता नहीं चल रहा कि आपको समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा, पर उनको समझ आ गया तो आपको भी समझ आ गया. अब इसी के आगे कंटिन्यूटी में देखिए, फॉर द वास्ट मेजोरिटी ऑफ फैक्टोरियल एक्सपेरिमेंट ईच फैक्टर हैज ओनली टू लेवल्स, मिनिमम टू लेवल्स, उसके बिना तो हो ही नहीं सकता. For example, with two factors each taking two levels, ये जो मैंने आपको करके दिखाया है, a factorial experiment would have four treatments combination in total 2x2 factorial design. ये मैं आपको दिखा चुकी हूँ ना अभी, कोई मुश्किल तो नहीं है ना. Okay. If the number of combination in a full factorial design is too high to be logistically feasible, a fractional factorial design may be done. In which some of the possible combinations, usually at least half, are omitted. इसीलिए मैंने आपको शुरू में caution किया है कि आप बना तो सकते हैं आगे. You can have 2x2x2x2. So 2 × 2, 4, 4 × 2, 8, 8 × 2, 16, 16 × 2, 32. आपके 32 groups बन सकते हैं. और आपके जो interactions निकलेंगे
थर्ड लेवल तक निकलेंगे, लेकिन इंटरप्रिटेशन करनी मुश्किल हो जाती है। इससे अच्छा ये है कि इसको आप दो में डिवाइड कर लें, एक तरफ एक करें, एक तरफ एक करें, और फिर आप डंकन एनालिसिस अगर लगा के जो मार्जिन पे आ रहे हैं उनके देख लीजिए, डिफरेंसेस भी आए डिफरेंस भी नहीं आए, वो आपका पूरा बन जाता है। लेकिन हाँ, अगर आपको बहुत ही शौक है इतना हाई लेवल पर जाने का, तो आप 5 ऑर्डर भी कर सकते हो। मैंने एक थे मेरे कुलीग ही थे, उनको गाइड ने 4x2x2x2x2 128, मतलब 32 भी नहीं 128 बनाए थे। इट वॉज हेल ऑफ अ जॉब, 1280 का डेटा उसको एनालिसिस करना, और बिकॉज आई यूज टू बी गुड इन स्टैट्स एंड थिंग्स लाइक दैट, और तब कंप्यूटर नहीं था हमारे जमाने में, ना कंप्यूटर, ना वो हाथ का वो आपका ना वो स्टॉप क्या है छोटा सा नहीं नहीं मोबाइल के अंदर आपका आ जाता कैलकुलेटर, कुछ नहीं था, हाथ से सारा कुछ करना पड़ता था, बहुत मुश्किल पड़ी थी। और मेरी हेल्प लेते थे क्योंकि आई वाज वेरी गुड इन माय रिसर्च मेथोडोलॉजी एंड स्टैटिस्टिक्स, पर मेरा भी 1280 का निकालना, उफ, आई नो कि कैसे मैंने वो सारा पूरा किया। तो इससे अच्छा है भी तोड़ के दो फैक्टर में कर दो। अ फैक्टोरियल एक्सपेरिमेंट अलाउज फॉर एस्टिमेशन ऑफ एक्सपेरिमेंटल एरर्स इन टू वेज। अब देखिए, एरर्स भी तो हो सकती है ना, तो कौन कौन सी एरर्स हैं? द एक्सपेरिमेंट कैन बी रेप्लिकेटेड प्रिंसिपल, रेप्लिकेटेड प्रिंसिपल कैन, इसका मतलब यह है कि क्या आपका वो फैक्टोरियल डिजाइन फिर रेप्लीकेट हो सकता है? अगर तो वही कंडीशंस रहे, वही सब कुछ रहे, तो रेप्लिकेशन हो सकती है, नहीं तो रेप्लिकेशन नहीं हो सकती। रेप्लिकेशन इज मोर कॉमन फॉर स्मॉल एक्सपेरिमेंट, जितना छोटा 2x2 का हो जाएगा, 2x2x2 का भी हो जाएगा, लेकिन आप 5 ऑर्डर तक लेके चले जाओ फिर मुश्किल है, उसका बहुत मुश्किल है करना। व्हेन द नंबर ऑफ फैक्टर इज लार्ज, टिपिकली मोर देन 5 फैक्टर, बट दिस वन डज नॉट अप्लाई, फिर आप रेप्लिकेशन कर ही नहीं सकते। जैसे मैं 128 ग्रुप का बता रही हूँ, वो आपका करना इम्पॉसिबल है, क्योंकि 1280 का डेटा आप कैसे जनरेट करेंगे बिठा के एक्सपेरिमेंटेशन में। सो देयरफॉर इट इज बेटर टू कंपार्टमेंटलाइज इट, और छोटे ग्रुप में आप जाके कीजिए। फैक्टोरियल डिवाइन कंटिन्यूड के स्टैटिस्टिक्स आप क्या लगाएंगे इसमें? एज विद एनी स्टैटिस्टिकल एक्सपेरिमेंटल एंड एक्सपेरिमेंटल डिजाइन, अ फैक्टोरियल डिजाइन शुड बी रैंडमाइज्ड टू रिड्यूस द इंपैक्ट दैट बायस कुड हैव ऑन द एक्सपेरिमेंटेशन रिजल्ट। रैंडमाइज्ड, रैंडमाइज्ड का मतलब ये नहीं होता कि इंसिडेंटल ले लो, जो आपके पास आ गया उसको ले लो, सैंपल कि जो आ गया आप उसको ले लोगे, वो नहीं आप कर सकते। आपको अपना सैंपल पहले ही वर्कआउट करना है कि आपका इन, अगर रैंडम सैंपल है, एक तरकीब बता रही हूँ आपको रैंडमाइज क्या होती है। एक रैंडम नंबर का टेबल आता है, आप वो अपने सब्जेक्ट का सबका नाम डाल देते हैं रैंडम नंबर पे, जैसे 10th, 20th, 30th, तो वो लोग आप पिक करते हो। लेकिन अगर इंसिडेंटल में तो क्या है, फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व। इंसिडेंटल सैंपलिंग का मतलब है अपॉर्चुनिस्टिक सैंपलिंग, कि जो आपको मिल गई जो रुचे से पचे वो फिर गड़बड़ कर देता है, वो या नहीं होना चाहिए, वो बायस देता है। इन प्रैक्टिस दिस कैन बी लार्ज ऑपरेशनल चैलेंज। ऑपरेशनल चैलेंज तो हो गया, आपने रैंडम नंबर से लिया, चलो 5 भी ले लिया, 1, 5, 10 भी ले लिया, तो कितने आपके होने चाहिए? अगर आप मतलब 100 चाहते हो तो कम से कम 500-600 का आपका होना चाहिए जिसमें से आप ये निकालेंगे। फैक्टोरियल एक्सपेरिमेंट्स कैन बी यूज व्हेन देयर आर मोर देन 2 लेवल्स ऑफ ईच फैक्टर, मोर देन 2। अब मैंने आपको टू लेवल्स करके दिखाया ना, ज्यादा भी हो सकते हैं। जैसे आपने फॉर एग्जाम्पल अगर आप लेना चाहते हैं कि भाई एकेडमिक अचीवमेंट, 1 लेवल इज स्कोरिंग बिलो 40, 2nd लेवल इज स्कोरिंग बिलो फ्रॉम 50 to 70, एंड द लास्ट इज 80 to 100, तो आपके वो 3 लेवल्स हो गए। तो आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, वो चीजें भी आपकी ऐड हो सकती हैं। And however, the number of experimental runs required for 3 level or more factorial designs will be considerably greater than 2 level counterparts. नहीं, क्योंकि इसमें अब आप A1, A2, A3 रख रहे हैं, और दूसरे को भी आपने B1, B2, 3 रखा, तो 9 हो गया। अब 9 में पहला आएगा A1, B1, फिर A1, B2, फिर A1, फिर इस तरह से आपके वो मल्टीपल बन जाते हैं, और उसमें ठीक तरह का सैंपल डालना मुश्किल पार्ट हो जाता है।
Factorial designs are therefore less attractive if a researcher wishes to consider more than two levels. इससे क्या हो रहा है कि हमारे social sciences में से भी we are trying to avoid multiple variables, multiple levels. मतलब A, B, C, D, D तक हम नहीं जाएंगे. बहुत जाएंगे तो ए बी सी तक चले जाएंगे. या अगर हमने लेवल्स नहीं लेनी तो फिर ए बी सी डी सिंपल अनोवा में जा सकते हैं. अ फैक्टोरियल एक्सपेरिमेंट कैन बी एनालाइज्ड यूजिंग अनोवा और रिग्रेशन एनालिसिस. अनोवा इज द स्टैटिस्टिकल मेथोडोलॉजी ऑफ एनालाइजिंग योर फैक्टोरियल डिजाइन. हाँ जी, कुछ हुआ है क्या? बात हो गई, जा रहे हो या कुछ गड़बड़ हो गई? तो अच्छा, यहाँ होती रहती है गड़बड़, आपसे नहीं कह रही. वो जा रहे मेरे को असिस्ट करने वाले, वो आपकी लिंक टूट गया तो मैं बोलती रहूंगी और आपको कुछ सुनाई भी नहीं देगा. देन आप वो समझ गए ना अनोवा का. अनोवा इज एनालिसिस ऑफ वेरिएंस, और वो आप लगाते हैं. सिंपल अनोवा भी लगा सकते हैं, जो मैं अच्छा से मैंने बताया कि आपने फाइव वेरिएबल्स ले लिए और उनका अनोवा निकाल लिया. या अगर टू वेरिएबल दे रहे हो तो टू की लेवल्स होनी चाहिए, जैसे ए वन ए टू ए थ्री में भी अगर, या बी वन बी टू, तो थ्री बाई टू सिक्स हो गया आपका. उसका भी एनोवा होता है, सिंपल का भी एनोवा होता है. फर्क ये होता है कि जब आप टू वे दे रहे हो तो उसका इंटरेक्शन भी आता है, लेकिन सिंपल में कोई इंटरेक्शन तो है ही नहीं. वो तो पांच ग्रुप में पांच डिफरेंस आपके आ जाते हैं, दैट इज अबाउट ऑल. अब आपके इश्यूज क्या हैं? रेप्लीकेशन इंडिपेंडेंट ऑब्जर्वेशन ऑफ अ सिंगल ट्रीटमेंट. रेप्लीकेशन जब आप करना चाहते हैं कि आपकी सारी कंडीशन वो बराबर है. हाँ, एक केमिस्ट्री का एक्सपेरिमेंट है, वही केमिकल लोगे. हाँ, केमिकल में कोई स्प्यूरिस डाल दिए तो गड़बड़ हो सकती है, लेकिन अगर प्योर केमिकल्स हैं तो आपका ज्यादा गड़बड़ नहीं होगी, रेप्लीकेशन आपकी आसानी से हो जाएगी. फिजिक्स के भी एक्सपेरिमेंट रेप्लीकेबल हैं, लेकिन जहाँ आपके ह्यूमन एलिमेंट आ जाता है, ह्यूमन चीजें जैसे मेडिकल में है, रेप्लिकेशन बिकम्स रियली डिफिकल्ट. वेरिएंस, आप वेरी जो कर रहे हो, वेरिएंस कितनी मैग्नीट्यूड की कर रहे हो, कैसे कंट्रोल करोगे? अगेन, फिजिक्स केमिस्ट्री में इट्स इजियर, बट अदर साइंसेज विच रिलेट टू ह्यूमन बींग्स एनिमल्स, वहां इस चीज का मुश्किल हो जाता है. जैसे कि आपने चूहे पे किया काम, तो चूहे पे करा रहे हो, लेकिन एक का वेट है मान लो 150 ग्राम और दूसरे का वेट है 200 ग्राम, तो फर्क तो हो गया कि नहीं हो गया? 200 ग्राम वाला तगड़ा है, 150 ग्राम वाला जरा ढीला डाला है, तो दोनों बराबर नहीं होते. द मेजरिंग टूल दैट कंपेयर्स डिफरेंट ट्रीटमेंट्स, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. जैसे मैंने आपको पहले भी एग्जांपल दिया कि आपने दो तरह के थर्मामीटर यूज कर लिए, एक कैलिब्रेटेड है, एक कैलिब्रेटेड नहीं है. एक कभी आपको 94.8 दे रहा है, कभी 98.4 दे रहा है, तो ठीक ही नहीं ना, गड़बड़ वाला है, दूसरा ठीक दे रहा है, तो आप कैसे कंपेयर करोगे उसको? ये हमारे लिए बात होता है कि हम जब कंपैरेटिव टेस्ट देते हैं, टेस्ट जब तक पूरी तरह स्टैंडर्डाइज ना हो दोनों, तो देने ठीक नहीं है. और ये मैं जब भी लोग पीएचडी वगैरह की बात करते हैं, मैं कहते हैं द टूल्स दैट यू यूज फॉर सोशल साइंसेज आर वेरी इंपॉर्टेंट, दे शुड बी एब्सोल्युटली कैलिब्रेटेड, स्टैंडर्डाइज प्रॉपर, सो दैट दिस एरर कैन नॉट एंटर इनटू दैट. Then measuring tool, internal validity. आप जो भी चीज कर रहे हो, is it valid? Valid का मतलब क्या होता है? Is it measuring what it is supposed to measure? अब मान लीजिए, मैं फिर psychology में से आपको दे रही हूँ example. आप कह रहे हो, this test is to measure your attitude towards women. लेकिन item बीच में डाल रहे हो, जहाँ पे gender issues आ रहे हैं, HIV आ रहा है, तो क्या वो इंटरनल वैलिडिटी है? नहीं है, उसमें बहुत सारी चीजें और आ रही हैं इंस्टेड ऑफ जेंडर इशू. द एक्सटेंट टू विच एन एक्सपेरिमेंट अकम्प्लिशेस इट्स गोल, जो आपने किया है एक्सपेरिमेंट वो कहाँ तक आपके गोल्स को फुलफिल कर रहा है, वो कहाँ तक आपने जो गोल्स अपने ले डाउन किए, द गोल्स दैट यू सेट बिफोर योर सेल्फ, द हाइपोथेसिस दैट यू बिल्ड बिफोर योर सेल्फ, इज इट कमिंग टू वेरिफिकेशन ऑफ दोज और नो? Then reproducibility. Can that experiment be reproduced again? Can somebody else do the same thing and find what you have done is correct or not? The ability of others to replicate the experiment. Now that also is a lot of thing, especially in social sciences. And there have been experiments where there have been halo effects
of the experimenter. That maybe if I'm the experimenter, I have my own halo. And if I have already a bias in my mind that hypothesis one should be verified, तो जब भी आपको मैं टेस्ट दे भी रही हूँ, जब आप जब जो चीज ठीक कर रहे हो, जो चीज तो आपको इन अ वे आई एम डायरेक्टिंग यू कि ये ठीक है, ये गलत है, ठीक है, गलत है, तो डेटा जो जनरेट होगा तो बायस्ड होगा क्या? नहीं होगा. तो एक्सपेरिमेंटर बायस जरूर होता है. यहाँ तक कि मेडिसिन में भी एक्सपेरिमेंटर बायस होता है. उसमें कहीं ना कहीं छोटी सी क्वांटिटी ज्यादा पड़ जाती है, जब थोड़ी कम पड़ जाती है तो वो बायस आ जाता है, एक्सपेरिमेंटर बायस आ जाता है. देन एक्सटर्नल वैलिडिटी, यू आर कंपेयरिंग योर थिंग नॉट ओनली इंटरनली बट विद एक्सटर्नल वैलिडिटी. अब एक्सटर्नल वैलिडिटी को मैं आपको बताती हूँ. जैसे अपना ऑब्सोलेसेंस ही ले रही हूँ, उसकी एक्सटर्नल वैलिडिटी ये थी दैट पीपल हु आर नॉट ऑब्सोलीट दे विल बी जज्ड बाय देयर बॉसेस एज मोर एफिशिएंट पीपल. तो एक्सटर्नल होगी क्या नहीं होगी? एक तो ये मैं अपनी ऑब्सोलेसेंस भरी फिर दोबारा भरी आफ्टर ट्रेनिंग. एक ये कि दे आर बीइंग जज्ड बाय द CEO or manager of their company and then seeing are they performing, has their performance increased with the training or not. So wo external validity aapki ho jati hai. Then the sample, ye ghadi ghadi main keh ja rahi hu, sample bahut maane rakhta hai. What sort of sample you do makes a lot of difference. Even in chemicals I think that is very important, because main medicine mein dekhti hu. Ek main aapko chota sa example deti hu, abhi piche hua. देर इज प्रॉब्लम रेटिना में, कभी कभी फ्लूइड आ जाता है, तो अवेस्टिन लगाते थे. अवेस्टिन बंद करके उन्होंने रेजमैप लगाना शुरू कर दिया, उससे ब्लीडिंग होनी शुरू हो गई आई में. क्या तो यही रहते दोनों बराबर हैं, पर दोनों बराबर तो नहीं थे ना. एंड देन दे सेड नहीं नहीं स्टॉप दिस, लेट्स यूज समथिंग एल्स. ये मैं आपको सिर्फ ये बता रही हूँ कि एक चीज का दूसरी चीज जो है कंपेटिबिलिटी है कि नहीं. सैंपल जो है आपने लिया, आपने वैक्सीन लिया या आपने रेजमैप लिया, क्या लिया, वो दोनों चीजें बराबर हैं कि नहीं है. देन कैन द रिजल्ट्स बी जनरलाइज्ड, बिकॉज एनी एक्सपेरिमेंट दैट यू डू, एनी रिसर्च यू डू इज डन फॉर दिस पर्पज के भी हम जनरलाइज करें, एप्लीकेशन हो. अगर एप्लीकेशन नहीं होती, जनरलाइजेशन नहीं होती, तो फिर हमारी रिसर्च का कोई फायदा नहीं है. वो जितना हम प्योरीफाइड रिसर्च करेंगे उतना ही फायदा होगा. अब ये आई थिंक डेटा एनालिसिस वगैरह तो कोई और करा रहा होगा, मेरी कराने की जरूरत नहीं, पर थोड़ा सा बता देती हूँ. न्यूमेरिकल स्केल्स होते हैं, नॉमिनल, ऑर्डिनल, इंटरवल, बेसिक स्टैटिस्टिकल होता है, अजम्पशंस होती हैं, इंडिपेंडेंट रैंडम होते हैं, नॉर्मल प्रोबेबिलिटी होती है, वेरियंस होता है. पर ये जो स्टैटिस्टिक्स कोई और करा रहा होगा ना आपके, तो मेरे कराने. पैरामेट्रिक, नॉन पैरामेट्रिक में घड़ी घड़ी आपको कहती रही हूँ. सिर्फ ये बताना चाहती हूँ कि अनोवा जो पैरामेट्रिक में The assumption is कि आपका डेटा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होगा, नॉर्मल प्रोबेबिलिटी का मिलेगा, तो आप पैरामेट्रिक कर सकते हो. नहीं है, नॉन पैरामेट्रिक नहीं यूज कर सकते, फिर आप काई स्क्वायर, कुस्कल वालेस, फ्रीडमैन अनोवा ऐसी चीजें यूज करते हैं. थैंक यू फॉर बीइंग विद मी ऑन दिस जर्नी.